धन्यवाद ईशो, धन्यवाद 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 ये आज का दिन के लिए धन्यवाद करता को प्रभा। हालेलुया, अब तक संभाला है, अब तक जीवन दिया ईशो, कितना बल किया। हालेलुया, पूरा दिल से पूरा मन से पूरा बल से धन्यवाद करता को प्रभा। हालेलुया हालेलुया, आज का दिन भी हमारा बीच में आवो प्रभा, पवित्र आत्मा हमारा बीच में आवो प्रभा, आवो प्रभा आवो प्रभु, भरो प्रभु भरो प्रभु भरो प्रभा। आपका आत्मा से, आपका बल से, आपका संगाई से, आपका कृपा से, आपका वचन से है। हालेलुया, भरो प्रभु भरो प्रभु भरो प्रभु। हालेलुया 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 हालेलुया। रे कमा लका तीनी मेरी कला लमरी कमा पापा आरण टाइम में हमारा बीच में आवो प्रभु। प्रार्थना टाइम में, प्रचार सुनने के टाइम में हमारा बीच में आवो प्रभु। सब लोगों पर आवो प्रभु। आवियान बरेगल मतीले वांग पा वांग पा वांग पा वांग पा வந்து நிரப்பும் முடியா ஜெபிக்கிறோம். ஹல்லேலூயா ஹல்லேலூயா. உம்முடைய வல்லமை இறங்கட்டும், அபிஷேகம் இறங்கட்டும், சுகம் இறங்கட்டும். ஆராதிக்கிற வேளையிலே, ஜெபிக்கிற வேளையிலே, வார்த்தை சொல்லுகிற வேளையிலே, தேவன் அடையாளங்களினாலும் அற்புதங்களினாலா முடிவெடுத்தும்படியா ஜெபிக்கிறோம். ஹல்லேலூயா. ஆண்டவரே, சபைக்கு விரோதமாய், ஊழியங்க விரோதமாய், ஆத்மாக்கள் விரோதமாய் கிரியை செய்கிற எல்லாம் பொல்லாத வல்லமைக இயேசுவின் நாமத்தை கட்டி எல்கையை விட்டு அப்புறப்படுத்தி ஜெபிக்கிறா. இந்த நாளிலும் தேவா ஆவியானவர் வல்லமையா இறங்கி கிரிகளை நடப்பிக்கும்படிய ஒவ்வொரு பிள்ளைகளை தொட்டு ஆசீர்வதிக்கும்படியா ஜெபிக்கிறா. தொடக்கம் முதல் முடிவதை நிபிரசனராயிருந்து நடத்தும்படியா ஜெபிக்கிறா. உம்முடைய கரத்தில் ஒப்பு கொடுக்கிறோம், பொறுப்படுத்திக் கொள்ளுங்க. இயேசுவின் நாமத்தை ஜெபிக்கிறோம் நல்ல பிதாவே, ஆமென். சப்லோ கடாக்க தன்னிவாத் கர்த்தாகு பிரபு, ஸ்துதி மீ கர்த்தாகு பிரபு. ஹலேலூயா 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 ஹலேலூயா. புத்த சம்பாலா ஹே ஜீவன் தியா அற்புத் கியா சங்க தியா சிலே கோட்டை கோட்டை தன்னிவாத் ஈஷோ. ஹலேலூயா ஹலேலூயா ஹலேலூயா. ரீ கமல்லா கத்தினி மெய்தி கமபா धन्यवाद करता गो प्रभु, स्तुति में करता गो प्रभु, धन्यवाद करता गो प्रभु, स्तुति में करता गो प्रभु, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा। अब तक संभाला धन्य राजा, अब तक संभाला धन्य राजा, नया दिन देखलाया धन्य राजा, नया दिन देखलाया धन्य राजा, धन्यवाद करता गो प्रभु, स्तुति में करता गो प्रभु, धन्यवाद करता गो प्रभु, करता गो प्रभु, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा। संगत में रक्षा के धन्य राजा, संगत में रक्षा के धन्य राजा, सामर्थ का किया गए धन्य राजा, सामर्थ का किया गए धन्य राजा, धन्यवाद करता गो प्रभु, स्तुति में करता गो प्रभु, धन्यवाद करता गो प्रभु, स्तुति में करता गो प्रभु, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा। मेरा तू मित्र बना धन्य राजा,
मेरा तो मित्र बना धन्य राजा, माता सा प्यार दिया धन्य राजा, माता सा प्यार दिया धन्य राजा। धन्यवाद करता गो प्रभु, स्तुति में करता गो प्रभु, धन्यवाद करता गो प्रभु, स्तुति में करता गो प्रभु। धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा। मुझको उठा है धन्य राजा, मुझको उठा है धन्य राजा, संगा किया गई धन्य राजा, संगा किया गई धन्य राजा। धन्यवाद करता गो प्रभु, सुधि में करता गो प्रभु, धन्यवाद करता गो प्रभु, सुधि में करता गो प्रभु। धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा, धन्य येसु राजा। अड़कल में केड़य में नंदी राजा, अड़कल में केड़य में नंदी राजा, अन्बे एन्नारुदले नंदी राजा, अन्बे एन्नारुदले नंदी राजा। नंदी एंदु सोल्लुगिरो नादा, ना वाळि तुदिगिरो नादा, நந்தி என்று சொல்லுகிறோம் நாதா, நாவாளி துதிக்கிறோம் நாதா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா. சோந்து போன நேரமெல்லாம் தூக்கி நீரையே, சோந்து போன நேரமெல்லாம் தூக்கி நீரையே, சுகம் தந்து இதுவரை தாங்கி நீரையே, சுகம் இதுவரை தாங்கி நீரையே. நந்தி என்று சொல்லுகிறோம் நாதா, நாவாளை துதிக்கிறோம் நாதா, நந்தி என்று சொல்லுகிறோம் நாதா, நாவாளை துதிக்கிறோம் நாதா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா. வாழ்க்கையிலே ஒளிவிளக்காய் வந்தீர் ஐயா, வாழ்க்கையிலே ஒளிவிளக்காய் வந்தீர் ஐயா, வார்த்தை என்ற மன்னாவை தந்தீர் ஐயா, வார்த்தை என்ற மன்னாவை தந்தீர் ஐயா. நந்தி என்று சொல்லுகிறோம் நாதா, நாவாளை துதிக்கிறோம் நாதா, நந்தி என்று சொல்லுகிறோம் நாதா, நாவாளை துதிக்கிறோம் நாதா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா, நந்தி இயேசு ராஜா. புதுவாழ்வு தந்தீரே நந்தி ராஜா, புதுவாழ்வு தருவீரே நந்தி ராஜா, புது பலன் தந்தீரே நந்தி ராஜா, நந்தி ராஜா. நந்தி என்று சொல்லுகிறோம் நாதா, நாவாளை துதிக்கிறோம் நாதா, நந்தி என்று சொல்லுகிறோம் நாதா, நாவாளை துதிக்கிறோம் நாதா, நந்தி இயேசு ராஜா.
राजा नंदी इस राजा नंदी इस राजा सब लोग जो से ताली बजा कर कितना भलाई किया संगा किया अद्भुत किया मदर किया जीवन दिया हालेलुया इसलिए कोटि कोटि धन्यवाद यीशु हालेलुया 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 நிற்பதும் நிர்மூலமாகாமல் இருப்பதா உங்க கிருப ஆண்டவரே ஹல்லேலூயா உங்க கிருப மட்டும் இல்லைனா நீங்க மட்டும் உதவி செய்யலன்னா என்னைக்கோ நான் மண்ணோட மண்ணா போயிருப்பேன் ஆண்டவரே நான் நிற்பதும் நிர்மூலமாகாமல் இருப்பதா உம்முடைய கிருபையினாலே நின்று கொண்டிருக்கிற ஹல்லேலூயா ரீ கமலா கத்தை நீ மீறி கம பாபா கிருபையால் நிலை நிற்கிறோம் தெய்வ கிருபையால் நிலை நிற்கிறோம் பெயர் சொல்லி அழைத்தது உங்க கிருபை பெரியவன் ஆக்குவது உங்க கிருபை ஹல்லேலூயா ஹல்லேலூயா தேங்க்யூ ஜீசஸ் தேங்க்யூ ஜீசஸ் உங்க கிருபை
வல்லமையை கொடுப்பது உங்க கிருபை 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 वो यीशु आज भी जीवित का प्रभु है। कौन कौन इसका नाम उच्चा करने का नाम, इसका नाम स्तुति करने का नाम, इसका नाम बड़ा करने के नाम है। हालेलुया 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 எங்கே ஆவியோடு ஆண்டவரை ஆராதிக்கிற ஜனம் இருக்கிறதோ ஹல்லேலூயா அங்கே அவர் மத்தியிலே இறங்கி வருகிறார். परमेश्वर कहते हैं जहाँ पर मेरी महिमा होती है आशीष देने वाले के तौर पर आराधिकर वे हम उसकी आराधना वे हम उसकी स्तुति करते हैं वे उसके गीतों को गाते हैं हमारे बीच में सुगम वेंडमा आज चंगाई की आवश्यकता है परमेश्वर पूरे मृदय के साथ अतिशय आपने जो
अतिशय कार्यों को किया है எல்லாருக்கும் சொல்வேன் ஆண்டவரே लोगों के पास मैं कहूंगा நான் நிற்பது है मैं खड़ा हूं உம்முடைய கிருபையினாலே வந்து மாரி காரணம் की वजह से நான் बात कर रहा हूं உம்முடைய கிருபையினாலே வந்து மாரி காரண है நான் சுவாசிப்பது और मैं जो श्वास ले रहा हूं உம்முடைய கிருபையினாலே வந்து மாரி காரண எனக்கு நீங்க தான் அடைக்கலம் ஆண்டவரே आप मेरे लिए सब कुछ हो ஆண்டவரே எனக்கு துணை தான் ஆண்டவரே आप मेरे साथ हो என் நெருக்கடி வேளையிலே நீர் புகலிடம் ஆண்டவரே மீரி संकट के वक्त में आप मेरी शरण स्थान हो मणि जो तुझे खोज के आती है कई विटुवदे पिता तेरे हाथ को नहीं छोड़ते कण्களை மூடி அல்லேலூயா கைகளை உயர்த்தி உன்னதமானவரே என் ஊரை வீடம் நீதானே வணங்குகிறே உம்மை போற்றுகிறே உயர்த்துகிறே உரை வீடும் நீதானே உயர்த்துகிறே வாழ்த்துகிறே வணங்குகிறே உம்மை तू ही सरन सा
परमेश्वर आपने कहा कि जो मुझ पर विश्वास करता है वो मेरी कामों को करेगा अधिक महान कामों को करेगा। तुम पर विश्वास करते परमेश्वर आपने जो क्रियाओं को की है उसे करें। इंद वर्ष तुवकतिले उम्मुडे बेलन अभिषेकम वल्लमई आंडवरे एंगल मेले ऊटुम बडिया जेपिगा। इस साल की शुरुआत में आप अपनी बल अभिषेक से देना। नीर परिशुद्धमाय वाळ्ंदद पोल जिस तरह से आप पवित्रता के साथ जी रहे हैं नांगल परिशुद्धमाय वाळ्ळवे उसी तरह पवित्रता के साथ जी ओ नीर आंडवरे जेपितद पोल जैसे आपने प्रार्थना की नांगलम जेपिक वेंडा हमें प्रार्थना करना नीर आत्मा
आत्मा की बोझ के साथ ஆண்டவரே ஒரு ஸ்திரியை தேடி போய் சுவிசேஷத்தை அறிவித்தினர் एक स्त्री की खोज में गए और सुख समाचार को अपने प्रचार किया इस आत्मा के बोझ को हमें देना परमेश्वर जो मिटने वाले लोग हैं जो नाश होने वाले हैं उनके लिए द्वार में जो करना है आपकी तरफ हमें बदल देना पड़ेगा इस साल में उमक प्रियमा आप जो चाहते हैं आपकी इच्छा को पूरी करने वाले कलीसिया के तौर में परिवार के तौर में को बदल देना प्रभु हर एक परिवार को बदलना हर एक परिवार को सुरक्षित रखना परमेश्वर विश्वासियों को सुरक्षित रखना परमेश्वर कहा गया है हो सके तो जो चुने गए हैं वे भी वंजकते नायकुल परमेश्वर वे परमेश्वर आप अपनी अनुग्रह दिखाना और जो उद्धार पाए हैं उन बच्चों को सुरक्षित सिंगम शैतान जो है गरजने वाले सिंह की तरह किसको मैं अपनी जान में लाऊं इस प्रकार से वह घूम फिर रहा है परमेश्वर उन सब चीजों से हमें दूर बचाना सोधने परमेश्वर कोई बुराई या परीक्षा में और हर एक परीक्षा से हमें दूर बचाने राजा हर एक बच्चों को बलवंत देना राजा उनके परिवार को बल देना परिवार की हर एक समस्या संकट को बदल देना परमेश्वर साल में जो आने वाले हैं आएंगे उन सभी लोगों को आप परिवार समेत जो थोड़े दिन जीने वाले समाधान समाधान के साथ खुशी के साथ सुगम अनुभविक परमेश्वर आपने जो सुख सुविधा सुख भलाइयों को दी है अनुभविक उद्धार का अनुभव कर धन्यवाद क्रूस में हमारे सारे बीमारियों को रोगों को आपने सह लिया जबित परमेश्वर इस कलीसिया में और कलीसिया के बाहर जो बच्चों ने प्रार्थना की यहोवा राफा हमें चंगाई जो देता है सुगपड़तंगपा हमें चंगा करना सबैके कोंडु वांगपा हमें लाना कली साक्षीयाय माटुंगपा गवाही के तौर में खड़ा करना अनेकरकुम उडैय अद्भुतंगलै सोल्गिर जनमाय एंगलै माटुंग आंडवरे आपकी इस चमत्कारों को कहने वाले बनाना ऐसे आप करने वाले हो धन्यवाद लगातार पवित्र आत्मा जिम्मेदारी को ले यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना करते हैं अच्छे पिता आमीन आमीन सब बैठ जाएंगे आराधिक परमेश्वर ने हमें सुख बल जीवन को दिया है और उसके अपास अनुग्रह दिखाई है उसके चरणों में आने के इन दिनों में हम कितने तो जगहों में देखते हैं आराधना करने के लिए जगह नहीं लोग इतना तड़प रहे ध्यान से सुनिए हम आराधिपदक आराधना करने के लिए जपिपदक प्रार्थना करने के लिए நமக்கென்று ஒரு இடத்தை தந்திருக்கிறார் परमेश्वर ने हमें एक जगह दिया है அதற்கு கோடா கோடி நன்மைகளை
நாமத்தில் கரோடோ धन्यवादों को देना हालेलुया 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 எவ்வளவு பேர் போய் பாருங்க कितने लोग देखिए बाहर धारावीले இன்சரி இங்க இன்சரி கோலிவாடம் இமி सही धारावी में भी सही நமக்கு கிருபையா இடத்தை கொடுத்திருக்கிறார் परमेश्वर ने हमें अनुग्रह दी है அதை நாம் பயன்படுத்தி கொள்ள வேண்டும் उसका उपयोग करना चाहिए हालेलुया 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 ஆண்டவர் இந்த 15 ஆம் தேதி வரைக்கும் நம்மை சுகன் பலன் ஜீவன் கொடுத்து பாதுகாத்து வருகிறார் परमेश्वर ने सुख बल जीवन को दिया है परमेश्वर ने हमें सुरक्षित रखा है हालेलुया हालेलुया इस नए साल में ऐसी खबर आई है कि छोटे बच्चे जो हैं छोटी उम्र में एक के बारे में खबर ऐसी आई कि बहुत अच्छे से थे बाथरूम पोना रे वो सिर्फ बाथरूम में गए निंचे बल्ली की दंदा उन्होंने सिर्फ इतना बताया छाती में दर्द दे रही है और वैसे ही नीचे गिर गए और वही गुजर गए और उनकी उम्र 40 है हालेलुया हालेलुया अन्ना नल्ला पेसी लेकिन बहुत अच्छे से बात कर रहे थे पहले इलंद बंदर नौकरी से आए सापटर खाना खाया बाथरूम दा पोरे इल्ला सिर्फ उन्होंने कहा कि बाथरूम जाके आता हूं पोना नेंजे गली के नरे विलंदर आउटाई और जो कहा छाती में दर्द है और वैसे ही नीचे गिरे और कहानी खत्म इतना मनुष्य वाल्का ये दुनिया की जो जिंदगी है मरणम ये पुद नमक संभवी कुन कभी भी हमारी जिंदगी में हो सकता है हालेलुया हालेलुया यार कम में इन द नॉट कली गारंटी खड़े किसी को इन दिनों में गारंटी नहीं है अन्ना लग इधर कर भरेगा जब तक है आंडवरे ये नक नीची बन तंदर का परमेश्वर आपने जब तक मुझे जीवन दी है ना उन्मया उम्मय सेवी मैं सच्चाई के साथ आपकी सेवा करूंगा उम्मय आराधे मैं आपकी आराधना करूंगा उम्मय तोड़ और आपकी उपासना करूंगा हालेलुया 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 நான் உண்மையாய் ஆண்டவரே परमेश्वर सच्चाई के साथ ஆண்டவரே அடுத்து ஏ எங்க உண்மை இருக்கணும் தெரியுமா अगला कहां पर सच्चाई को दिखाना चाहिए पता है எபிரேயர் வாசிக்கலாம் எபிரானியோ का निमन தமிழ்ல ஒருத்தவங்க ஹிந்தில ஒருத்தவங்க தமிழ் ஹிந்தி में पढ़ेंगे நம்ம உண்மையா இருக்கும் போதே जब हम सच्चाई के साथ हैं உண்மை உள்ளவன் பரிபூர் ஆசீர்வாதங்களை जो सच्चाई के साथ है सच्चा है पूर्ण आशीर्वादों को पाता है ஆசீர்வாதத்துக்கு தேடி அலையவே வேணாம் कहीं भी जाकर आशीर्वाद की खोज में नहीं जाना है உண்மையா இருப்போம் என்றார் यदि हम सच्चाई के साथ रहेंगे நம்ம பரிபூர்ண ஆசீர்வாதா पूर्ण आशीर्वाद अपनी ना इन्ना तिरिमा तब उसका अर्थ क्या है आविकुरी आशीर्वाद प्लस भूमि कुरी आशीर्वाद उसका मतलब यह होता है कि आत्मिक और बौद्धिक आशीर्वाद आविकुरी आशीर्वाद परिपूर्ण अगर आप आत्मिक आशीर्वाद चाहते हैं तो उसमें भी आप पूर्ण रहोगे भूमि कुरी वाल्के लया और भौतिक जीवन में भी नहीं आशीर्वदिक्कपट्टा जनमाय आप आशीषित रहो எங்க உண்மையா இருக்கணும் कहां पर सच्चाई के साथ रहना எபிரேயர் 3 அதிகாரம் இப்ரானியோ तीसरा अध्याय 3 அதிகாரம் 2 வசனம் दूसरा पद மோசே தேவனுடைய வீட்டில் எங்க உண்மை இல்லவனாய் இருந்தது போல இவரும் தம்மை ஏற்படுத்தினவருக்கு உண்மையுள்ளவராய் இருக்கிறார் ஹீப்ருஸ் 3:2 ஹிந்தி மேப்படம் மோசே எங்கே உண்மையா இருந்தாரா மூசா कहां पर सच्चा था क्या लिखा है उनके வீட்டில் இல்லையா उनके घर में எங்க कहां पर अरे हिंदी बाइबल में क्या लिखा மோசே எங்க உண்மையா परमेश्वर का घर में हालेलुया இந்த கடைசி நாட்களில் ஆகிரி தினமே கடைசி நிமிஷத்திலே அந்திம் பல்மே இயேசு வருகையின் நாட்களிலே நாம் வாழ்ந்து கொண்டிருக்கிறோம் இயேசு மசீகே ஆகமன் கே தின் மே ஹம் ஜீ ரஹே ஹே அப்ப நீ எங்க உண்மையா இருக்கணும் तो कहां पर तुम्हें सच्चाई के साथ रहना है வீடுன்னா எது தெரியுமா परमेश्वर का घर यानी क्या है என்னது क्या है सबई परमेश्वर की कलीसिया में सबई இல்ல விசுவாசிகள் எப்படி இருக்கணும் விசுவாசி को कैसे रहना है எப்படி இருக்கணும் कैसे रहना है विश्वासी को अरे वचनத்தில் என்ன போட்டு வச்சன में क्या लिखा है क्या क्या सच्चा रहना चाहिए हालेलुया हिंदीலயும் தமிழ்ல போட்டு இருக்கு தேவனுடைய வீட்டிலே பரமேசே
எங்கும் உண்மையுள்ளவராய் ஒவ்வொரு வார்த்தையும் முக்கியம். देखिए लिखा गया जैसे परमेश्वर के सम्मुख के घराने में मूसा विश्वास सहयोग्य था हर जगह. சரி தேவனுடைய வீட்டில எதில ஒரு விசுவாசி உண்மையா இருக்கணும். அப்ப परमेश्वर के घर में एक विश्वासी है तो उनको कहां सच्चाई के साथ रहना है. ஒரு பாயிண்ட சொல்லுங்க. एक एक सूची बताएंगे. அம்மா ஒரு பாயிண்ட சொல்லி. अब एक मां ने एक पॉइंट को कहा. அது சொல்லி நம்மை ஆண்டவர் ஆசீர்வதித்து நம்மை உழைப்பதற்கு கொடுத்து நம்மை நம்மை ஆசீர்வதித்து வச்சிருக்காரு. அதனால நம்ம வர்ற வருமானத்துல தசம பாகத்துல உண்மையா இருக்கணும். இந்த அம்மா ஒரு பாயிண்ட் சொல்லிச்சு. தப் ஜோ பரமேஸ்வர் நே ஹமே தியா ஹே ஆசீர்வாத் உஸ் ஆசீர்வாத் மே ஜித்னி பி தன்ஃபா ஆதி ஹே பகார் ஆதா ஹே உஸ்மே ஹமே தஷ்மாஸ் கோ அலக் கர்கே பிரபு கோ தேனா ஹே உஸ்மே சச்சாயி கோ திகானா ஹே. ஹல்லேலூயா ஹல்லேலூயா. சரி அது ஒண்ணு. அடுத்த பாயிண்ட் என்ன? दूसरी பாயிண்ட் क्या है? பைல அது மட்டும் தான் இருக்கா? सिर्फ கலீசா மே सिर्फ वही एक भाग है. என்ன இருக்கு? और क्या है? अरे सभी என்ன இருக்கு? கலீசா மே और क्या चीजें हैं बोलिए. हां பிரார்த்தனா. ஹல்லேலூயா ஹல்லேலூயா. இந்த சபையிலே இஸ் கலீசா மே நடக்கிற ஜபங்களிலே ஜோ பிரார்த்தனை சபையே ஹோதி ஹே நம்ம எப்படி இருக்கணும்? உஸ்மே ஹமே கேசே ரஹனா ஹே? என்ன இருக்கணும்? கேசே ரஹனா ஹே? அரே சப் லோக் முக கோல் கே போலோ கேசே ரஹனா ஹே? உண்மையா இருக்க சச்சா ரஹனா ஹே? இந்த சபையே உட்டு इस कलीशा को छोड़ के जब नाटक जब यहाँ पर जब प्रार्थना होती है मीटिंग जब यहाँ पर किसी सेवक ने सभा रखी हो तो कहाँ पर तुम्हें सच्चा रहना सुन ले बोलिए सुन ले बोलिए பத்த சபையிலோ அதே டைம்ல ஜெபம் நடக்குது. 10 கலீஷாவும் நடக்குதா இல்ல? नहीं होता है. அதே மேல இருக்க இல்ல சொல்ல. ஊபர் ஜோ बैठे हैं बोलिए. நடக்குதா இல்லையா? நீ எந்த ஜெபத்துல உண்மையா இருக்கணும்? तो आपको किस प्रार्थना में सच्चा रहना है? எந்த சபைக்கு வர்றோமோ जिस कलीशा में आप आते हो எந்த ஊழியக்கர மூலமாய் அற்புதம் அதிசயம் ஆவிக்குரிய நன்மை பூமிக்குரிய நன்மையை அனுபவித்து வருகிறோமோ जिस सेवकों के द्वारा हम आत्मिक और भौतिक आशीर्वादों का अनुभव करते हैं. हालेलुया हालेलुया. அனுபவிக்கிறோமா இல்லையா? அனுபவ करते हैं नहीं करते? ஆவிக்குரிய நன்மை பூமிக்குரிய நன்மை உனக்கு கிடைக்குதா இல்லையா? क्या आत्मिक और भौतिक आशीर्वाद आपको मिलता है? हालेलुया சொல்லுவோம். जो मिलता है हालेलुया कहेंगे. हालेलुया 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 हालेलुया. எந்த சபை எந்த ஊழியக்காரங்க மூலமா கிடைக்குதா? किस कलीसिया के द्वारा किस सेवकों के द्वारा आपको मिलता है? इरका इल्लिया है कि नहीं? इरका इल्लिया है कि नहीं? है या नहीं है? இல்ல உனக்கு 10 அப்பா 10 அம்மாவா? ऐसे आपके 10 पिताजी 10 माताएं हैं. उसे छोड़ देना. அந்த மாதி இருக்கிறவங்கள்ட்ட ஐக்கியம் வச்சுக்கோ. अगर कोई ऐसे व्यवहार करता है ऐसे लोगों के साथ रिश्ता या संबंध नहीं रखना चाहिए. அது புருஷனா இருக்கலாம். वो चाहे आपके पति रहे. மனைவியா இருக்கலாம். वो आपकी पत्नी रहे. தாயா இருக்கலாம். वो आपके माता रहे. தகப்பனா वो आपके पिता रहे. அக்காவா இருக்கலாம். वो आपके बहन रहे. தங்கச்சியா இருக்கலாம். वो तुम्हारी बहन. மாமாவா இருக்கலாம். वो तुम्हारे मामा रहे. அத்தையா இருக்கலாம். और कोई प्रकार के रिश्ते रहे. பெரியம்மா இருக்கலாம். बड़ी मां रहे. பெரியப்பாவா இருக்கலாம். बड़े पिता रहे. அண்ணா லாபிக்குரிய வாழ்க்கையின் आत्मिक जीवन जब आता है अल्लाह गौने ध्यान से सुनिए. यार नमल का पत्र मुड़िया कोई भी हमें आकर बचा नहीं सकता. यार वचन तई नंबे जो कोई भी वचन पर विश्वास करते हैं सत्य तई नंबे और सत्य पर विश्वास करते हैं सत्यम बोधिकर सबयले निलेतरंद सत्य की जहां प्रचार की जाती है उस कलीसिया में रोपे रहेगा कटई इसी वरे निलेतरकम जो आखिर तक अल्लाह गौने ध्यान से सुनिए. केस वरदे अर्पुदम बड़दे नानसन வங்க போயிருது. कुछ लोग आते हैं चमत्कार लेते हैं बपतिस्मा लेते हैं वापस चले जाते हैं. இங்க சரியில்லை அங்க சரியில்லை அங்க சரியில்லை இப்படி ஒவ்வொரு சபையா திரியுது. अगर यहां ये कलीसिया ठीक नहीं है वो कलीसिया ठीक नहीं है ऐसे हर कलीसिया की बुराई कर वे घूम रहे हैं. ये नहीं बोधिक रहा क्यों इसकी शिक्षा देते हैं? இதெல்லாம் முக்கியமான விசுவாசிக்கு ये सब चीजें जो है विश्वासी के लिए आवश्यकता है. கடைசி நாளில் வஞ்சக்கிராவி ஏமாத்துறாவி வரும். आत्मी आखिरी दिनों में लोगों को दो देने की आत्माएं आएगी आपको वंजगत्ति नावी वरो आपको
धोखा देने की आत्माएं आई ये मत रावी जो आपको धोखा देती है अदल्ला नम विलंद पोए न कूडा दे ऐसे धोखेबाजी में गिरना नहीं चाहिए हालेलुया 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 इनके जपन नडक दे जब यहां पर कोई प्रार्थना होता है इनके जपत को वर्ण विचवाचे कहां पर एक विश्वासी को आना चाहिए सत्य वेलचे कन्मले क्रिस्त सभेयिल इरुक्र नी तिरुविरुंद पंगु परुगिर नी नीयुम सरी उन कुटुंबमुम सरी रक्षिक्कपडाद यार वंदा सरी एंग वरनो अगर आप रहे जो सली सत्य ज्योति कलीसिया सत्य ज्योति कलीसिया में जो आते हैं भले ही आप विश्वासी रहो बपतिस्मा लिए हो आपके परिवार और आपको आपने उद्धार नहीं पाया है तो किधर आना चाहिए किधर आना चाहिए किधर छोड़ गया इसे यहाँ दूसरा पास्टर रहेगा नहीं दूसरा कोई पास्टर उधर आ जाइए नाम पूरे नहीं हुआ मैं जा रहा हूँ आप भी आना ना किड़ रहे हैं मैं बिगड़ रहा नाल बेरा सेत ये ना चाहिए चार लोगों को साथ में बिगाड़ूंगा बोला माँ जा सकते हैं पोर तो पोटा जो जा रहे हैं जाने दीजिए उनको नहीं सत्य इतने लेकिन खुद को सत्य में खड़े रहना हालेलुया हालेलुया सत्य इतने बिकता है सत्य को पैसे के लिए बेचना नहीं चाहिए सत्य को लेना चाहिए सत्य इतने ही निलंबित है सत्य में खड़े रहिए अंदर सत्य अंदा वह सत्य नम्मई बुद्ध तले हमारा मुक्त करती है अंदर सत्य अंदा ये सत्य जो नम्मई परलोक तक हमें स्वर्ग पहुंचाती सत्य इतने तल रोन वचको यदि हम सत्य को ढकल देते हैं यार तल रो तो हम किसे ढकल रहे हैं यार तल रो किसे ढकल रहे हैं यीशु बा तो यीशु को ढकल रहे हैं क्यों यीशु सुनना क्योंकि यीशु ने कहा नाने बोली यीशु ने कहा कि मैं नाने मार्ग हूँ नाने सत्य हूँ सत्य और मैं ही जीवन हूँ नाने मैं ही जीवन मैं ही जीवन हूँ अपनी सत्य तल रहना हा? अगर आप सत्य को ढकेलते हो नम यार तो किसे हम ढकल रहे नम यारियामले अनजानी में यीशु बतल यीशु को हम ढकल रहे हैं यीशु वही तल्ली बिट्टे यीशु को ढकल कर नहीं आशीर्वाद मां निम्मदिया समाधान मां नम बाल मुटिया यीशु के यीशु को ढकल कर आशीर्वाद के साथ चैन के साथ समाधान के साथ हम जिंदगी नहीं बिता सकते विश्वासी रे विश्वासी अभी जगे रहो यार என்ன சொன்னாலும் மண்டைய ஆட்டிட்டு பின்னாடி போய் ரிச்சிப்பை இழந்து விடாதே कोई भी कुछ भी कहे आपको सिर हिलाकर उनके पास जाकर आप अपनी खुद की उद्धार को खोना मत ஆவிக்குரிய வாழ்க்கை என்பது ஆத்மிக் ஜீவன் ஜோ ஹை நம்ம ஒவ்வொருவரும் தனித்தனியா ஓட்டத்தில் ஓடணும் ஹர் ஏக் கோ அப்னி தோட் மே தோட்னா சாஹி ஓட்டத்தை ஓடி ஜெயமுடன் நீயும் நானும் முடிக்கணும் அப்னி தோட் கோ பூரா கர்கே ஜெயவந்த் ஹோனா ஹை ஔர் இஸே பூரா கர்னா ஹை அல்ல பிரச்சனை வரும் அப் பீச் மே ஜப் தோட் ரஹே சமஸ்யா ஆயேகி வரும் சங்கடே ஆயேகி பாட் வரும் கஷ்ட ஆயேகா உபத்திரவம் வரும் உபத்திரவம் ஆயேங்கி பண கஷ்டம் வரும் ரூபே கி தக்லீஃப் ஹோகி வியாதி வரும் பிமார் நம்மள கேவலமா பேசுவாங்க हमारे बारे में घिनोना बोलेंगे நமக்கு நன்மைக்கு பதிலா தீமை செய்வாங்க हम भली भलाई करें बुराई करेंगे लोग என்ன செய்வது क्या करें हम उस वक्त எல்லாவற்றையும் சகித்து हर चीज की सहन करके பொறுமையோடு ஓட்டத்திலே ஜெயமுடன் बहुत धीरज के साथ अपनी दौड़ में दौड़कर जयवंत होना है हालेलुया हालेलुया ஓட்டத்தை எப்படி ஓடணும் दौड़ को कैसे दौड़ना है हमें बहुत धीरज के साथ दौड़ना है अवसरपड़ाता जल्दबाजी हड़बड़ी नहीं करनी है सिले वो बेर अवसर पड़ कुछ लोग हड़बड़ी करते हैं वो इनके उन्नो नडकला है यहां पर जब जाएंगे तो कुछ नहीं हो रहा पास्टर हो रहा अरे नहीं वहां पर एक पास्टर आ रहे हैं अरे जम बनना कुड़िया पा अगर उनकी प्रार्थना में सब कुछ होता है उन्हें ना पूरे नहीं बदल यार अरे मैं जा रहा हूं तुम आ रहे हो ओडे अंग ओडे चलो दौड़ते हैं वहां अदल्ला ஒரு நாள் कुत्ते है एक दिन की सब नाटक है अरे सब लोग ध्यान से सुनो इतने नाल कुत्ते इतने नाल कुत्ते एक दिन की नाटक है ஒரு நாள் நாடகம் கேளு அங்க போயிட்டதே वहां पर जाते அப்புறம் அங்க வாயை வச்சிட்டு இங்க வந்து ஐயோ எனக்கு பிரச்சனை எனக்கு முடியல உன்னை யார அங்க போச்சுனா उधर जाने के बाद वापस इधर आते हैं और कहते हैं अरे बहुत बड़ी समस्या है बस सह नहीं पा रहा हूँ परमेश्वर के घर में उन्मया ये आपको सच्चे रहना है ஃபர்ஸ்ட் விசுவாசி நன்றி இஸ் பாத் கா சுகுசார் இந்த நாட்களில் இயேசு சொல்ல சொன்னா இந்த தினம் இயேசு ਨੇ कहा கடைசி வரைக்கும் आखिर तक नीयो नानो निकल तुम्हें और मुझे खड़े रहना मुट्ठी पर्यंतम निलय निरपव जो आखिर तक टिकता है
உதார் பாத்தா ஹே ஹalleluya ஹalleluya இதெல்லாம் இப்ப 23ல பொல்லாத பிசாசு சபையில விசுவாசிகளை வயித்தே ஊழியத்தை கெடுக்கிறான் அந்த நரியெல்லாம் யாருன்னு நீ கண்டுபிடிக்கணும் தோ இஸ் அந்திம் தினோமே கலீஷா கே விசுவாசியோ கோ ரக்கர் கலீஷா கோ நாஷ் கர்னி கி மே துலா ஹே ऐसे जो लोमड़िया है वो तो बंदा बाहर से आएंगे तो पता चल जाता है पूरी दा आप समझ रहे हैं यार बयान बढ़तवा किसे उपयोग करेगा शैतान पूरा जाति के बयान बढ़तवा ना उपयोग नहीं करता यार बयान बढ़तना किसको उपयोग करता है सब कुल्ले जनगले बयान अंदर जो लोग हैं उन डबल वेश संपोर्ट है जो दो नाटक करते हैं थानो खिट है खुद नाश होकर ताम पोरद इल्लाम ஒரு கூட்டத்தை கெடுத்து கொண்ட நரிகளுக்கு எச்சரிக்கையா இது तो जो लोमड़ियां खुद जाकर नाश होते हैं अपने साथ और कुछ लोगों को ले जाते हैं नाश करते हैं सत्यத்துக்கு விரோதமா சத்தி के विरुद्ध में यार सुनना लो नहीं ये ना चाहिए कुड़ा दे कोई भी कुछ भी कहे तुम्हें ना चाहिए कुड़ा दे सुनना नहीं चाहिए सुनना हालेलुया हालेलुया अंदर नान कष्टपट्टा वेळையிலே जब हम उस वक्त में जब मुश्किल में थे अंदर பிரச்சனையோடு இருந்த போது जब हम समस्या में थे अंदर नान அழுத போது जब मैं रो रहा था अंदर नान தனிமையில் இருந்த போது जब मैं अकेलेपन में था अंदर नान ஒண்ணும் இல்லாமல் இருந்த போது जब मेरे पास कुछ नहीं था என்னை தேடி இயேசு வந்தா मुझे ढूंढकर यीशु आए இந்த ஊழியக்காரங்க இந்த சபையினா ये जो सेवक और इस कलीसिया के लोगों ने என்ன செஞ்சா किया जब प्रार्थना பண்ணாங்க இயேசு உனக்குள் உருவாக மாட்டா இயேசு உங்களுக்கு அnder பண்ணே தக் உனக்காக நாங்கள் இரவும் பகலும் விதித்து வசனத்தை போதித்து கற்ப வேதனை பட்டு உனக்குள்ள இயேசு உருவாகும் வரைக்கும் நாங்கள் கற்ப வேதனை படுகிறோம் तो आपके अंदर இயேசு बनने तक இயேசு आने तक उत्पन्न होने तक हम उस गर्भ की वेदना को सहते हैं அப்படி வளர்ந்து வரும்போது जब आप ऐसे बढ़ रहे हो வேற ஒருத்த வேற யாராச்சும் கூப்பிடுறான் மச்சான் अगर कोई भी तुम्हें बुलावट देता है நீ போக கூடாது तो उनकी बुलावट सुन के नहीं जाना है सबके विश्वासीகளுக்கு இது எச்சரிக்கையா ஆண்டவர் சொல்லுகிறார் கலீசியா में जितने विश्वासी हैं उनको परमेश्वर चेतावनी के तौर में देते हैं ये सुंदर கூப்பிட்டு அக்கா கூப்பிட்டு ரட்சிப்பை இழந்து போகாதே मेरे रिश्तों ने बनाया मेरे खुद के बहन ने बनाया इस वजह से मैं अपनी उद्धपड़े एक कलीसिया में रोपे जाओ ओरे ஊழியக்காரர்களுக்கு एक ही सेवकों के पास எப்படி இருக்கணும் कैसे रहना है ஊழியக்காரர்களுக்கு எப்படி இருக்கணும் விசுவாச एक ही सेवकों के सामने सच्चे रहना है केक दपल्ला पोई जब भी आप से कुछ सवाल पूछते हैं तो झूठ नाटक कारण कुल्ला याद इरका हमारे अंदर कौन है याद इरका हमारे अंदर कौन है पता है ஆனாலும் உனக்கு வசனத்தின் மூலமாய் फिर भी वचन के द्वारा நம்மோடு பேசுவ आपसे बात करते हैं ஏன் தெரியுமா क्यों நாம் கெட்டு போயிட்டோம் क्योंकि हम हमें नाश नहीं होना चाहिए हालेलुया हालेलुया ना मनम तिरुंब वेंडम मन फिरना है करके अबर नीडी के पूर्व परमेश्वर बहुत धीरज के साथ है अबरे नेसिक यहां रे नेसिकिरारो जिनसे परमेश्वर प्यार करते हैं अबरगले दान से छिप उनकी ही ताड़ना उनको सिखाते हैं हालेलुया हालेलुया நல்லா கவுனி தேவனுடைய வீட்டிலே நீ வந்து உண்மையாய் இரு परमेश्वर के घर में आप सच्चे रहो இதெல்லாம் இந்த வருஷத்துல நம்ம செய்யணும் இந்த சால் மே இன் சப் चीजों को हमें करना चाहिए ஜெபத்திலே உண்மையா பிரார்த்தனை में सच्चे रहो சபை கூட்டி வருதல்ல கலீசியா பை जो इकट्ठा हो रहा है எப்படி இருக்கணும் कैसे रहना है உண்மையா இருக்கணும் सच्चाई के साथ रहना है हालेलुया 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 நான் ஒன்னு செய்யறேன்னு நான் சொல்லிட்டேனா अगर मैंने कुछ शपत खाई है कि हां मैं इसे पूरा करूंगा அதுல விசுவாசி இப்படி இருக்கணும் तो उसमें कैसे विश्वासी को रहना இப்படி இருக்கணும் कैसे एक विश्वासी को रहना உண்மையா இருக்கணும் उस शपत में सच्चाई के साथ रहना हालेलुया हालेलुया உனக்கு பிரச்சனையா अगर आप बीच में समस्या है आपको உனக்கு வரம் முடியலையா यदि आप नहीं आ पाते அப்ப என்ன செய்யணும் तो आपको क्या करना है கரங்கள்ட்ட பிரச்சனையை சொல்லி சேவகோ के पास अपनी समस्या को कहना இப்படி இல்ல பிரச்சனை இருக்கு और कहना कि हाँ ऐसी समस्याएं हैं अल्लाह ना बरम उल्लसिस्ते इन्ना सेयनो निंगे सुल्लगे इस वजह से मैं यहाँ पर नहीं आ पा रहा हूँ आप मुझे सिखाना कि क्या करना है अदे अप्पे इन्ना से आदतो तब उसका मतलब क्या होता है सबक मांडवर को मूल्य करने को ये पड़ी रखा
उन्मयाय रखा। ये दिखाता है कि आप वाकई में कलीसिया सेवक और प्रभु के सामने सच्चे हो। हालेलुया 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 हालेलुया। खंड खंड पास्तर कूपुरते किसी को भी बुलाना, कोई भी सेवक को बुलाना, नी यारई तुंबपडुतुगरा, तो आप किसके मन को तेज पहुंचाते हो? எங்க நன்மை பெற? आप कहां से भलाई पाते हो? எப்படி இதெல்லாம் உன்னால் செய்ய முடிகிறது? कैसे आप बहुत निडरता के साथ ऐसे कर सकते हो? हालेलुया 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 हालेलुया। உண்மை உள்ள விசுவாசி செய்யுமா? क्या सच्चे विश्वासी इसे करेंगे? ऊपर वाला जवाब दे दो, ऊपर जो बैठे हैं जवाब देंगे। अगर कोई सच्चा विश्वासी है, जो हमें चलाते हैं, जो हमारी हमारी जिंदगी के लिए। ध्यान दीजिए, அந்த குரூப் ஆட்களை வச்சு அவன் செய்யற காரியம் என்ன தெரியுமா? ऐसे ग्रुप के लोगों को रख के क्या करता है? என்ன செய்யறது? क्या करता है? உனக்கு தெரியுமா? पता है क्या करते हैं? சபையை தூஷிக்கிறது, கலீசா के बारे में बुरा कहना, ஊழியக்காரர்களை தூஷணமா பேசுறது, சபையை के बारे में घिनोना बोलना, அங்க கெடுக்கிறது, और जो भी चीजों को उन्होंने किया है उसे नाश करना, விசுவாசிகளை இங்க இருந்து கூட்டிட்டு போறது, चार विश्वासियों को यहां से वहां ले जाना, இதெல்லாம் யார் ஆவியானவர் கிரியையா? ये सब जो करते हैं ये आत्मिक लोग करते हैं, ஆவியானவர் கிரியையா? परमेश्वर की आत्मा ऐसे चलाएगी आपको? अरे मुंह तो मूल को बोलो, मुंह खोल के बोलिए, पवित्र आत्मा का क्रिया है, किसका क्रिया है? किसका किसका? शैतान का क्रिया है। हमेशा कलीसिया के सामने सच्चे रहो। हालेलुया हालेलुया। अब परिपूर्ण आशीर्वाद तो भरपूर आशीर्वाद को आप पाओगे। हालेलुया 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 हालेलुया। यार के कील पड़िए ना, अब किसके लिए आज्ञाकारी होना चाहिए, अधीन होना चाहिए? कील पड़िए ना, परमेश्वर की अधीन होना चाहिए। फर्स्ट ஆண்டவர் के कील पड़िए ना, पहली बात आप परमेश्वर के लिए अधीन होना। ரெண்டாவது தேவனுடைய வசனம் வார்த்தைக்கு கீல் पड़िए ना, दूसरा परमेश्वर का शब्द और उसका वचन के लिए अधीन होना है। மூணாவது और तीसरा जो है ஊழியக்காரர்களுக்கு கீல் पड़िए, सेवकों के लिए अधीन होना है। கீல் पड़िएமா, क्या अधीन होना है नहीं होना है? விசுவாசி கீல் पड़िएமா, विश्वासी को अधीन होना नहीं होना है? விசுவாசி என்ன பேசு இல்ல, யார் விசுவாசி ஊழியர் லோக் சோ ரஹே ஹேன் विश्वासी என்ன செய்யணும்? विश्वासी को क्या करना चाहिए? யாருக்கு? किसके लिए अधीन होना चाहिए? लिखा है, எழுதி இருக்கா? लिखा है, எழுதி இருந்தா படி, लिखा है तो पढ़िए। द அடங்காது கீல் படியே எல்லாம் இருக்கும், जो बात को नहीं मानते अड़ते हैं, जो அதோடெல்லாம் சேராத, उनके साथ व्यवहार मत करना, व्यवहार संगति मत रखना। ரட்சிப்பை இழந்து போய்விடுவாய், अपने खुद के उद्धार को खो दोगे। हालेलुया हालेलुया। எங்க எழுதி இருக்கு? कहां पर लिखा है? எபிரேயர் 13 அதிகார 17 ஆம் வசனம் படி, இப்ரானியோ 13வது அத்தியாய 17வது வசனம், தப்பு செஞ்சனா பாவம் பண்ணிட்டே அறிக்கை பண்ணி விட்டுட்டு போயிடே, அதோடயே போயிட்டேன்னு வெச்சுக்கோ, உன் வாழ்க்கையில விடுதலையே यदि आप पाप करते हो, पाप செய்யே வச்சிட்டு உனக்கு ஆண்டவர் அனுக்கிரகம் பண்ணுவாரா? पाप को मानकर क्षमा मांगकर छोड़ देना, अगर पाप करते रहोगे परमेश्वर दया दिखाएंगे आपको? और வசனத்துக்கு விரோதமா சபைக்கு விரோதமா ஊழியக்காரங்களுக்கு விரோதமா செஞ்சிட்டு உன்னை ஆசீர்வதிப்பாரா? आप परमेश्वर के विरोध में, उसके वचन के विरोध में, उसके सेवकों के विरोध में आप करते रहोगे, परमेश्वर तुम्हें आशीष देते जाएंगे। उन जपते केपारा, क्या परमेश्वर तुम्हारी प्रार्थना को सुनेगा? केपारा, क्या परमेश्वर तुम्हारी प्रार्थना को सुनेगा?
यार बिना जो बनलन पढ़ना था। देखिए कोई भी प्रार्थना कर सकता है, इसीलिए मैं भी कर रहा हूँ, ऐसे मत करना। जब हम पंडरे कुमुन्ना प्रार्थना करने से पहले हंडवरे परमेश्वर उनका कृपा हंडवरे आपकी अनुग्रह है मुझ पर ना उन्न को प्रोचन परमेश्वर मैं किसी काम के लिए लायक नहीं ना मन मैं एक मिट्टी हूँ इन जपत प्रभु आप मेरी प्रार्थना को सुनना। हालेलुया जो अपने आप को नीचा करता है जो अपने आप को नम्र रखता है वह ऊंचा उठता है जो अपने आप को ऊंचा उठाता है वह नम्र किया जाएगा। इब्रानियों 13 अध्याय 17 पद पढ़ेंगे। हालेलुया तमिल वासिकरा पर तमिल में पढ़ेंगे उंगलई नटत्तुगिरवर्गल जो तुम्हें चलाते हैं। यार नमले नडतरा कौन हमें चलाते हैं जो दर्शकों मार्गदर्शक की आज्ञा मानो कौन हमें चलाते हैं यहाँ पर कौन हमें चलाते हैं यार नमले नडतरा कौन यहाँ पर हमें चलाते हैं यार नडतरा कौन हमें चलाते हैं यहाँ पर नडतरंगला इल्लिया चलाते हैं नहीं चलाते हैं कैसे चलाते हैं सपे के वा कलीसिया में आओ जपम पढ़ने प्रार्थना करो मूलियन से ये सेवा करो दशमं कुटे दशमास देना परिशुद्धमा पवित्र पवित्रता के साथ जीना सुविते दूसरों के पास सुख समाचार कहना उनको प्रचन ना सुन जबी के अगर आपकी खुद की समस्या हो हम प्रार्थना करें नडत रंग ऐसे हमें चलाते हैं नहीं चलाते हैं नडत रंग चलाते हैं ना वालिबर तनिया पुल्लेंगे नडत पिंगले तनिया सगोर तो यहाँ पर बच्चों को अलग से जवानों को अलग से महिलाओं को पुरुषों को हर किस्म के लोगों को अलग से चलाते हैं कितने लोग चलाते हैं यहाँ पर आपको कितने लोग चलाते हैं आपको यहाँ पर इस कलीसिया में इतने बेर कितने लोग चलाते हैं पास्टर तो यहाँ पर सिस्टर हैं और वहाँ पर अगर धारावी में जाओगे तो पास्टर जी आपको चलाते हैं अपने दन ऐसे है ना अपने दन ऐसे है नहीं है वेर यार नड़ते यहाँ पर कोई और आके चलाता है यहाँ पर बीच में डांस नकरा पन्नुवांगे सीन पोडुवांगे पोईटे इरुपांगे तो एक दिन आएंगे यहाँ पर जो भी का चीज है कारनामे दिखा के चले जाएंगे बस उतना ही है उनका काम तुम्हारे लिए वर्षम पूरे साल भर इरवुम पगल रात और दिन दिनमुम रेंडु वेलेयु मूनु वेलेयु हर दिन तीन या दो बार उनक्काग तुम्हारे लिए देवुंडे समुगते परमेश्वर के चरणों में परिंदु पेसुगिरार विनती करने वाले उन्नुडैय ऊळियक्कार तुम्हारे सेवक हालेलुया हालेलुया इंद अरिवु कुड आज इतनी समझ लोगों के अंदर नहीं है अंग पोदु इंग पोदु ओरु नाल अबडिये जवम पण्णि मीचिक अडुत्त नाल नी यारुन्नु कूड अदुक्कु तेरियादु तो कुछ लोग जाते हैं उधर इधर करके एक दिन बहुत बैंड बजा बजाएंगे लेकिन अगले दिन तुम पूछोगे तुम कौन हो उनको पता नहीं रहेगा तुम कौन हो जिन्होंने 15 साल पहले बपतिस्मा लिया है जो पहले आए थे जो नहीं आए हैं जो बपतिस्मा लेकर गुजर गए हैं हर किसी की खबर होती है हर किसी के बारे में प्रत्येक रूप से जानते हैं हालेलुया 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 எல்லாராலும் உன்னை நடத்த முடியாது सभी लोग आपको चला नहीं सकते हैं हालेलुया हालेलुया नडत मुडीमा क्या सभी कोई लेके चला पास्टर वररे ठीक है बाहर से कोई पास्टर जी आते हैं मुन्नल मीटिंग बोल रहा है तीन दिन मीटिंग चलाते हैं तेरे अंग पोनन्नल उनका अवंग उत्तरवादी क्या अगर आप उस सभा में अटेंड करते हो इसीलिए वो तुम्हारे जिम्मेदार हो गए अरे सब लोग बोला बोलिए तुम्हारा आत्मा को जवाब वो तुम्हारे आत्मा की जिम्मेदारी लेंगे ठीक है तुम आए बैठे चले गए
मुख्य रूप से शैतान ने अपनी नजरें कलीसिया के ऊपर रखी है। यार जो कोई भी सच्चाई के साथ प्रभु के लिए खड़ा रहना चाहते हैं ऐसे कलीसिया के लोगों को, ऐसे कलीसिया के सेवकों को और वहां के विश्वासियों के ऊपर उसने अपनी नजर रखी है। क्यों सब ये किड़तता अगर कलीसिया को नाश कर देंगे अंडर वर्ग ये लेट पनला तो परमेश्वर के आगमन को देरी कर सकते हैं। अगर लेट अगर कुल्ला है परमेश्वर देरी करते हैं पिता सा नमय एल्लाते कुंड पोइरो तो शैतान बीच में हर किसी को नाश करके लेके जाएगा। अदनाल सब ये रंब मुकिया तो इसलिए कलीसिया की आवश्यकता बहुत है। खटे सी नोट कलेले इस आखिरी दिनों में अबर सब ये एड़त कुल्ला वरप पर गया परमेश्वर अपनी कलीसिया को उठाने आए हैं। हालेलुया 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 पतप दम मुकिया नमक तो कलीसिया हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इदे एड़त कुल्ला वरप पर इसे उठाने ले जाने आ रहे हैं। मनवाटियान सब ये दुल्हन कलीसिया को एड़त कुल्ला वरप अपने साथ ले जाने आ रहे हैं। हालेलुया हालेलुया नानसन वांगा द नानसन सीख वांगा नो जिन्होंने अब तक बपतिस्मा नहीं लिया है वे बपतिस्मा जल्द ले। नानसन वांगा लेना बपतिस्मा अगर आप नहीं लेते हैं हम यंग पो मुड़े तो हम कहां नहीं जा पाएंगे परलोक स्वर्ग प्रवेश नहीं कर पाएंगे। आवी नालम जलती नालम प्रभाव इतना परलोक राज्य ते प्रवेश ही कमाएंगे। लिखा है कि जो आत्मा और जल से नया जन्म नहीं लेता है वह प्रभु की राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता। नम्म ये नाटक वर्गलक है जो हमें चलाते हैं नम अवर्ग नम्म गन संतोष मन हरतना तो लिखा गया है कि उनके मन को खुश आनंद होनी चाहिए तुम्हें चलाते वक्त दुख तोड़ नाटक है दुख के साथ तुम्हें उन्हें चलाना नहीं चाहिए। अगर आप दुखी होकर वो चलाते हैं तुम्हें तो उससे तुम्हें कोई फायदा या लाभ नहीं होगा। यदि आप चाहते हो कि आपके चलाने वाले खुश रहे आपको चलाते वक्त तो उनके लिए अधीन होकर लिखा गया है अपने आप को नम्र करना है। इतने दिन आप अपने बस में थे कोई बात नहीं इस साल में हम नम्र होंगे क्योंकि कब मेरी मौत होगी पता नहीं हमें उनका प्रयोजन में इल्लाम पेरा। अगर आप कुछ ऐसे रहोगे तो उससे कोई लाभ या फायदा नहीं होगा। जो विश्वासी इस वक्त में सुन रहे विश्वासी तपना आलोचने कोई भी विश्वासी आपको गलत युक्ति दे सबके विरोध में कलेश शक के विरुद्ध में ऊलियकार के विरोध में सेवकों के विरुद्ध में उन्हें सब ये विट पुरी तो वेर सब के बाण कूप टन ये न सही कुला अगर तुम्हें इस कलीसिया से अलग करके दूसरी कलीसिया में आने की बुलावट देते हैं तो तुम्हें क्या करना है क्या करना चाहिए क्या करना चाहिए उस वक्त में हाँ हाँ अरे बोलो हाँ अरे अक्का बुलाए ना इसलिए वो गया। मेरी बहन ने बुलाया ना इसलिए गया। इंद जबत लो उन्मया रहे इस प्रार्थना में आप सच्चे रहो इंग उन्मया इल्ला मैं यहाँ सच्चाई के बिना नहीं वेर और उन्मया ये रंदा दूसरों के पास सच्चाई दिखाकर उन आत्मा के आप ऐसे करोगे तो अपनी आत्मा यार उत्तर होगा दे तुम्हारी आत्मा के लिए कौन जिम्मेदार है बोलो तुम्हारी आत्माओं के लिए कौन जिम्मेदार है आप विकुरिय वर्ल्ड का ये तुम्हारे आत्मिक जीवन जो है नम इष्ट के वर्ल्ड रहला वो अपने मर्जी के अनुसार जीना नहीं होता है वचनम इन सुलगे वचन जो कहता है अदन बड़ी वाल उसके अनुसार जिंदगी बिताना चाहिए। हालेलुया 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 अंडाल एचरिच सुल्ल सुलरा எல்லாருக்கும் நான் எச்சரிக்க போறேன் டிவில எச்சரிச்சிட்டா இருக்க तो यहां पर परमेश्वर ने इस बात को चेतावनी के तौर में देने के लिए कहा है हर के को चेतावनी देते हैं जो ऑनलाइन देख रहे हैं उनको भी जिस उद्धार को हमने पाया है उसे सुरक्षित रखना बचाए रखना अगर थोड़ी बहुत प्रार्थना की जीवन है
अभिषेक है प्रार्थना करते हो तो उसे बचाए रखी एक ही सेवकों की सुनना और अधीन होना अब पता नम्म वाल कहिला तब तुम्हारी जिंदगी में प्रयोजन नन्मय सुख आशीर्वाद अंगले अनुभविक तो आप लाभ आशीर्वादों को आप अनुभव कर पाओ हालेलुया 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 ये இப்படி சொல்றனா இந்த வருஷத்திலே ரொம்ப பிசாசானவன் கிரியை செய்ய ஆரம்பிச்சான் எச்சரிக்கையா ஜாக்கிரதையா விசுவாசி இருக்கணும் இஸ் சால் மே கியூ பரமேஸ்வர் சேதாவனி தேத்தே ஹே கியூகி ஷைத்தான் அப்னி நஜரோ கோ ரக் சுகா ஹே கலீஷா கோ நாஷ் கர்னே மே துலா ஹே தோ ஹர் எக் விசுவாசி கோ சௌகன் ரஹனா ஹே ஔர் அப்னே ஆப் கோ சுரக்ஷித் பச்சானா ஹே ஹல்லேலூயா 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 ஆண்டவரே எனக்கு முட்டி பொறியந்த சாட்சியா நிக்க எனக்கு ஒவ்வொரு நாள் கிருபை தாங்கன ஜெபம் பண்ணே தோ ஹர் தின் பிரார்த்தனா கரோ परमेश्वर से दुआ करना कि प्रभु आप हर आपके सामने हर दिन गवाहक बनकर रहने की आप मुझे अनुग्रह दिखाना हालेलुया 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 அடுத்த வார கூட்ட செவ்வாய்க்கிழமை மங்கள்வார கியா ஹே ஔரத் லோக் மீட்டிங் ஹே 3 से 5 बजे எல்லாம் கேக்குறீங்களா अगले हफ्ते मंगलवार को 3 से 5 बजे ये मंगलवार को ये हफ्ते को मंगलवार को 3 से 5 बजे स्त्रियों की प्रार्थना हालेलुया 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 எப்ப சொன்னே பெண்கள் ஜெபம் कब बोला था मैंने मंगलवार को कब செவ்வாய்க்கிழமை मंगलवार को 3 से 5 பெண்கள் எல்லாம் வரணும் இல்ல सब महिलाओं को आना चाहिए नहीं आना चाहिए எல்லாம் வேலைக்கு போறது லீவ் போட்டு மாசில ஒரு நாள் 2 மணி நேரம்னே அதனால வர சொன்னார் तो देखिए कोई भी महिलाएं काम करते हो तो एक दिन छुट्टी डाल दीजिए 2 घंटा परमेश्वर ने आने के लिए कहा है आओ एक महीना को 2 घंटा एक महीने में 2 घंटा हालेलुया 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 चाहिए इतना सुनना है और परमेश्वर ने क्या करने के लिए कहा भूल जाते हैं ना सब 15 दिन के अंदर भूल जाते हैं इतना सुनना है क्या बोला था जवाब बनना था मरा सुनना था प्रार्थना करने के लिए आने का ना सुनना रे और एक क्या है पिंगल की इन्ना सुनना रे कहता हाँ बताया आदि नमक मरन दो वो भूल जाते हैं लोग इन्ना सुनना रे क्या बोला था आपके साथ हर एक व्यक्ति को अपने साथ के बोला एक व्यक्ति को लेके आना है नहीं आना है बोला ना बोला था ना बोला ना बोला कि नहीं அதெல்லாம் மறந்துறோம் वो सब भूल जाते அதுக்குள்ள வாலிபருக்கு தப்பியாச்சு वो सब छोड़ के जवानों तक पहुंच गए सब इतने यो பெண்கள் கண்ணீர் இருக்கார்கள் கண்ணீர் तो महिलाएं हर रोज पुरुष குடிக்கறனா இருக்கா पति जो है नशे में गए इतने पुरुष இல்லாம இருக்க कितने लोग पति को खोक के बैठे इतने यो व्याधियोड कितने लोग बीमारी के साथ है इतने यो பெண்கள் கண்ணீர் இருக்கும்போது कितने महिलाएं जब आंसू बहाते हैं ஒரு சகோதரியாவது நான் கூட்டிட்டு வரேன் பிரபு मैं तुम्हारे पास एक महिला को अपने साथ ले आना चाहता हूं நல்லத செய்யலமா செய்யக்கூடாதா भले चीज को हम कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं நல்லத செய்யே அச்சாய் கோ करना அன்னல்த பாடுறப்பயே சொன்னாரா உம்முடைய அதிசயங்கள்லாம் எல்லாருக்கும் சொல்லி உம்மை மகிமைப்படுத்தி கூட்டு வருவேன் ஆண்டவரே तो इसीलिए गीत गाते वक्त ऐसे गाते हैं कि प्रभु मैं तेरे आश्चर्यचकित कामों को दूसरों के पास कहकर उन्हें लाऊंगा हालेलुया हालेलुया शुक्रवार के 3 बजे से 5 बजे उपवास का प्रार्थना संडे का आराधना ऐसे कौन कौन हाथ उठाया मंगलवार सोमवार बुधवार गुरुवार शनिवार कौन कौन ने हाथ उठाया सब लोग आकर प्रार्थना करना चाहिए किसके लिए किसको डेली प्रार्थना करता नहीं करता कौन कौन आया कौन कौन आए गया अब तक कौन कौन हाथ उठाया आया पिछले हफ्ते कितने कल कौन कौन आया कल कितने लोग आए कल कौन कौन आया ரெண்டு பேர் தான் வந்தீங்களா யார் கை தூக்குனாங்க யார் யார் வந்தாங்க மீதி யார் கோய் பி நாயனே கை தூக்குனது யார் कितने लोगों ने बोला कि कल आएंगे कहते शनि कलमा भर रहे ना शनिवार को जिन्होंने बोला कि मैं आऊंगा हां शनि कलमा வந்த ஜெபம் பண்ணுவேன் கையை தூக்கி பொறுத்துன பண்ணது யார் शनिवार को आके मैं हाथ उठाकर हां मैं प्रार्थना करने आएंगे कितने लोगों ने हाथ उठाए अरे तुमको यीशु को मालूम है
अगर आप कुछ वादा करते हैं, शपथ खाते हैं, तो उसमें सच्चाई के साथ रहा करो। हालेलुया। याद यार तिंग कलम सेवा कलम बुध कलम व्याला कलम सनी कलम नम जो नम वारे मेरा जिन्होंने हफ्ते के प्रार्थना करूंगा एक घंटा प्रभु को नहीं दे सकते। विश्वासी के लिए तर मुड़ी मां मुड़ी गया था। विश्वासी अपने हफ्ते अरे विश्वासी ना भाई तंड पैसे इल्ल यार विश्वासी कई लोग यहाँ पर जो बैठे विश्वासी हैं नेचिकिरे ये तो नेचिकिरे है। तो आप कहते हो प्यार करता हूँ प्यार करता हूँ, क्या प्यार करते हो, किससे प्यार करते हो? वारத்துல ஒரு நாள் உனக்கு சபைக்காக உண்மையா ஜெபிக்க முடியலனா अगर आप हफ्ते में एक दिन आकर एक घंटा कलीसिया में सच्चाई के साथ प्रार्थना नहीं करते हैं तो यीशु मसीह के लिए क्या करेंगे हम? செய்வோமா? कुछ करेंगे हम? இதல பிராக்டீஸ் ஆக इसमें पहले सीखो। ஜெபத்துல பிராக்டீஸ் ஆக प्रार्थना में सीख प्रार्थना को सीखो। झूठ जो बोल रहे हो वो रोको पहले। डबल वेसत उठे जो दो नाटक रहता है वो कम करो। माया विटे अपनी माया को छोड़ो। उन्मय पच्ची सच्चाई को धर लो। हालेलुया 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 हालेलुया। इरु मनदा यल्ल दो मन के साथ नहीं ओरे मनमा बल्कि एक ही मन के येसु साथ येसु के लिए खड़े होना। हालेलुया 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 हालेलुया। येसु शीघ्र वर पोगरा येसु बहुत जल्द आने वाले हैं। नम एन्न क्रिया सेगिरोमा हम जो काम करते हैं अवन अवन सीध क्रिया के तक बल न है क्रिया के अनुसार नम्मोड अवरोड परमेश्वर का वह प्रतिफल प्रभु के साथ आएगा। येसु सेगिरदे सबके वरदे जपिकिरदे कुडुकिरदे ஊழியன் செய்யறது வேஸ்ட்னு யாராச்சும் சொன்னா வச்சுக்கோ। அகர் கோய் கேட்டா ஹே கி ஹா தும் பிரபு கோ தே ரஹே ஹோ பிரபு கி சேவகாய் கர் ரஹே ஹோ பிரபு கே லியே சேவா கர் ரஹே ஹோ பிரார்த்தனா கர் ரஹே ஹோ ஆ ரஹே ஹோ காம் கர் ரஹே ஹோ யே வியர்த் ஹே அகர் கோய் கேட்டா ஹே அதுதான் துரோகி நம்பர் 1 ஐசே ஜோ கேட்டே ஹே பஹலே தோகேபாஸ் ஹே யாத் கோ துரோகி பரமேஸ்வர் கே விரோதி ஹே யேசு கோ துரோகி யேசு கே விரோத ஹே ஆர் யேசு கே லியே யேசு கே சாமனே தோகேபாஸ் ஹே யேசு சொன்னா யேசு நே கஹா நீ உலகம் எங்கு புறப்பட்டு यीशु ने कहा कि दुनिया भर जाना सकल सृष्टि का सारे प्रजा को इन्नत सुनो क्या कहना है सुविशेष सुख समाचार को कहना है। हालेलुया हालेलुया यार को सुनना ये किसके पास यीशु ने नंबर कहा एल्लर को बर सुनना जो कोई भी यीशु के ऊपर विश्वास करता है हर किसी के पास परमेश्वर इधर के ये डरी ले नमक कुटुंब मुंडे अब इसके बीच में हमारे खुद के परिवार है नमक प्रचनेगल उंडे हमारी खुद की समस्याएं नमक थेवेगल उंडे हमारी खुद की जरूरतें हैं नमक बलवीनम वरदे बीच में हम निर्बल हो जाते हैं इवैत्रला एपड़ी जेगी कबिला अब इन सब चीजों को हम कैसे जीत पाए। हालेलुया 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 உலகத்தில் வாழ்கிறா दुनिया में जीते உலகத்துக்கு என்ன பிரச்சனை வருதோ அது நமக்கு வருதே दुनिया में लोगों को जो समस्या आती है वही समस्या आपकी जिंदगी में भी எப்படி ஜெயிக்கிறது कैसे हम जीत पाएंगे। யோவான் 11 அதிகாரம் யோவான் 11 அத்தியாயம் 40வது வசனம் 40 யோவான் 11 40 வாசிங்க யோவான் 11 40 11 40 ஆ இந்தி में பண்ணு यीशु ने उससे कहा नी विश्वासिताल यदि तू विश्वास करे தேவனுடைய மகிமையை காண்பாய் என்று நான் உனக்கு சொல்லவில்லையா तो परमेश्वर की महिमा का दर्शन पाएगी क्या मैंने तुझसे नहीं कहा ये நல்ல கவுனிங்க ध्यान से सुनिए நமக்கு வருகிற போராட்டங்கள் हमारी जिंदगी में जो समस्या आती है பாடுகள் जो कष्ट आते हैं வேதனைகள் வேதனைகள் जो आती है பலவீனம் निर्बलताएं जो आती है தேவைகள் जरूरतें जो है எல்லாம் இருக்கு நமக்கு सब कुछ है हमारी जिंदगी में। हालेलुया हालेलुया இவற்றின் மத்தியிலும் इनके बावजूद நீயோ நானோ तुम और मैं இயேசுவுக்காக இயேசு के लिए வாழணும் यीशु के लिए हमें जीना है। हालेलुया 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 அப்ப இந்த பிரச்சனைகளை எப்படி மேற்கொள்வது अब ऐसी समस्याओं को हम कैसे जीत सकते हैं। यीशु சொல்ற रहा यीशु कहते हैं நீ விசுவாசித்தால் यदि तुम विश्वास करोगे தேவனுடைய மகிமையை परमेश्वर की महिमा का दर्शन करोगे। हालेलुया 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 யாரும் தேவனுடைய மகிமை அற்புதங்கள் சுகத்தெல்லாம் பார்க்க முடியும் தெரியுமா
कौन परमेश्वर के पास से उसकी दर उसके महिमा को उसकी चंगाई को उसकी क्रियाओं को देख सकते हैं यार विश्वासी के जो कोई विश्वास करते हैं अवर्गल बाढ़ कई ले जिंदगी में தேவனுடைய மகிமையை பார்க்க எப்பேற்பட்ட விசுவாசம் கிஸ் கிசம் கா விசுவாச விசுவாசம் விசுவாசம்னு சொல்றது ஏசி இப்ப பிரசங்க கேட்கறது ஏசி விசுவாச கே பாரே மே போல்னா ஔர் பிரச்சார் சுன்னா பஹுத் ஆசான் ஹே இந்த யோவான் 11ஆம் அதிகாரம் ஃபுல்லு வாசித்தோம்னா அகர் யோஹன்னா கே புஸ்தக் கே இஸ் பஹலே 11ஆம் அத்தியாயத்தை படிங்க புரிய மதி சொல்ல போறேன் நான் ஆஜ் ஆப்கோ கம் ஷப்த மே சம்ஜானா சாஹூங்கா அம்மா அப்பா இல்ல உன்கே மாதா பிதா நஹீ ஹே மூணு பேரும் வாலிபர் தோ தீனோ கே தீன் ஜவான் ஹே நினைச்சு பாரு சோச் கர் தேக்லா ரெண்டு பொம்பள பிள்ளைங்க தோ லடக்கியா ஒரு பைய ஏக் லடகா அம்மா அப்பா கிடையாது மாதா பிதா நஹீ ஹே வாலிபர் ஜவான் ஹே அந்த வாலிப வயதிலே இஸ் ஜவானி கி உமர் மே அந்த புள்ளங்களுக்கு ஒரு நல்ல குணம் இருந்து அப்ப இந்த பச்சோ கே மன் மே எக் அச்சா ஹிருதய தா ஆண்டவுடைய கிருபை பரமேஸ்வர் கி அனுகிரக தி அவர்கள் இயேசுவை நேசித்தார் வ இயேசு சே பஹுத் ஜாதா பியார் கர்தே தி ஹalleluya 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 வாலிப வயதிலே இயேசுவை ஏற்று கொண்டார் உன்னே வாலிப வயதிலே இயேசுவை ஏற்று கொண்டார் உன்னே जवानी के उम्र में जवान उम्र में प्रभु को अपना लिया नहीं ग्रहण किया को नहीं पाएगा अगर आप अपनी जवानी के उम्र में यीशु को मान लेते हैं ग्रहण करते हैं तो आखिर तक परमेश्वर तुम्हें सुरक्षित रखेगा हालेलुया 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 Hallelujah. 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 அந்த பிள்ளைங்களுக்கு அம்மா அப்பா இல்ல அபி ஏ பச்சோ கே பாஸ் மாதா பிதா நஹி இயேசுவை நேசித்தார் இயேசு சே பஹுத் ஜாதா பியார் கர்தே ஹே இயேசுவும் அவர்களை நேசித்தார் ஔர் இயேசு நே பதலே மே பஹுத் பியார் திகாயா Hallelujah. Hallelujah. நேசிப்பதற்கு அடையாளமாக பியார் திகாந்தே ஹே இஸ்கி சின்ன கே தோர் மே அவர் அந்த ஊருக்கு வரும்போதெல்லாம் ஜப் கஹீ ஜப் கபி பி இஸ் गांव में जब यीशु आते थे அவர்கள் வீட்டுக்கு தான் போவாங்க तो उन्हीं के घर जाते थे हालेलुया हालेलुया அவர்கள் வீட்டுல தான் சாப்பிடுவாங்க उन्हीं के घर में खाना खाते थे हालेलुया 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 அன்னால தான் வெளிப்படுத்த விசேஷம் சொல்கிறது इसीलिए प्रकाशित वाक्य में कहा गया है வெளியே நின்று நான் கதவை தட்டுகிறேன் कहा गया है कि यीशु कहते हैं मैं दरवाजे के बाहर दरवाजे को खटखटा रहा हूँ यदि कोई मेरी आवाज को सुने नान उल्ले वरवा और दरवाजा खोले मैं प्रवेश करूंगा इन्नोड पिता वरवा और मेरे साथ मेरे पिता आए अवर लोड भोजन और मैं उनके साथ मैं हालेलुया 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 अब यीशु को नेसिकिया क्या यीशु से आप प्यार करते हो मतलब वो मीत कुल्ल वांग पहले आप अपने घर में स्वागत करना Hallelujah. Hallelujah. ये இதயத்துக்குள்ள வாங்கன்னு கூப்பிடுறா. அப்ப கேனா கி மேரே இதய மே ஆ பானா. அந்த புள்ளங்க வரும்போதெல்லாம் எங்க வீட்டுக்கு வாங்கன்னு கூப்பிட்டனால அந்த வீட்டுக்கு போனா. जब कहीं भी यीशु उस गांव में आया करते थे तो उन बच्चों ने अपने घर में यीशु का स्वागत किया
इस वजह से हर बार यीशु उनकी उनके घर जाते थे। எங்க வீட்டுக்குள்ளேயே வாங்க ஆண்டவரேன்னு கூப்பிடணும். तो आपको बुलाना चाहिए, प्रभु आप हमारे घर में आइए। हालेलुया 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 हालेलुया। வீட்டுக்குள்ள வந்தாதான் जब यीशु तुम्हारे घर आएंगे। வீட்டுக்குள்ள என்ன இருக்கும்? घर में क्या रहेगा? घर में क्या होगा? यीशु मसीह जब तुम्हारे घर में आएंगे, तुम्हारे घर में क्या रहेगा? आशीर्वाद तू किए दे, समाधान। पहले आशीर्वाद को फेंक दो, शांति सुकून आनंद मिलेगा। हालेलुया हालेलुया। உன் அலங்கத்துக்குள்ளே சமாதானமும் வீட்டுக்குள்ள சுகமும் இருப்பதாகன்னு சொல்றாரு. लिखा गया है तुम्हारे आंगनों में समाधान और तुम्हारे घर में चंगाई रहे करके प्रभु कहते हैं। எந்த நன்மையும் ஆசீர்வாதமும் எந்த காசும் நலமும் பணமும் நலமும் உனக்கு சமாதானத்தை கொடுக்க முடியாது. तो कोई भी पैसा, कोई भी जमीन, कोई भी जायदाद, कोई भी गहना आपको समाधान नहीं दे सकता। हालेलुया हालेलुया। यीशु ஒருவர் மட்டும்தான் உன் இருதயத்துக்குள்ள இருந்தா நீ சமாதானமா இருப்ப, உன் வீடும் சமாதான। अगर यीशु आपके घर में इकलौते रहेंगे तो आपका घर खुश रहेगा, आप भी खुश रहोगे। எத்தனை பிரச்சனை வரட்டும், भले ही कितनी भी समस्याएं, எத்தனை பேர் விரோதமா எழும்பினா, भले ही कितने भी लोग तुम्हारे विरुद्ध में उठकर खड़े हो जाए, यीशु கூட இருந்தா अगर एक परिस्थिति में समाधानमायिरपा, खुशी और आनंद के साथ रहा, पदर मट है अब पदर मट है, हड़बड़ी में घबराओ, घबराहट नहीं, ये लो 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 ना अलग मट है, घबरा कर यहाँ वहाँ बिखर के हिलते बिखरोगे नहीं। ये इंतनीबा क्यों बता है? उनकुल्ले वो र नंबी कहीं आता है, आपके अंदर एक भरोसा है, अंदर नंबी कहीं, वो भरोसा उन्हें बेख पड़ता है, आपको शर्मिंदा या लज्जित होने नहीं देता। हालेलुया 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 हालेलुया। अंदर ये से इल्ला दल्ला पर डप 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 नगटा अपने ये सुतिकिते वरन जो यीशु के बिना है उनको देखिए हड़बड़ी करते हैं, तड़पते रहते हैं, घबराते हैं, यहाँ वहाँ बिखर जाते हैं। यीशु के साथ जो है उनको देखिए, प्रचने भले ही कितनी भी समस्या उनके सामने आए, अवर्गल संतोषमय समाधानमय आनंद के साथ उस वक्त में खड़े रहे। हालेलुया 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 हालेलुया। அன்னதா இயேசு ஓ இதயத்துக்குள்ள ஓ வீட்டுக்குள்ள வரணும். तो इस वजह से पहले आपके हृदय में और आपके घर में यीशु को आना चाहिए। हालेलुया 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 हालेलुया। ताई तक माता पिता नहीं है, थकपन मिला तो बीटे पार, जिस घर में पिता नहीं है उस घर को देखिए, पिल्लेंगे ला थर दलिया, बच्चे जो है वे निकम्मे रहेंगे। हालेलुया हालेलुया। इतने कुटुंबங்களை நான் कितने तो परिवारों को मैंने देखा है, அது ஒன்னு ரெண்டு தான் நல்லா இருக்கும், बहुत कम परिवार ऐसे हैं जो सही राह में जाते हैं। என்ன தாய்க்கு பயப்படாது புள்ளங்க, बच्चे उम्र के बाद अपने माता से डरते नहीं, पर தாயும் இல்லை தகப்பனும் இல்லை। यहां पर देखिए इनको चलाने के लिए उनके पिता भी नहीं, माता भी नहीं, ஆனா புள்ளைகள் ஆண்டவருக்குள்ள இருக்கிறார்கள், लेकिन फिर भी प्रभु उनके बच्चे प्रभु के अंदर हैं। पुल्लेंगे எதுக்குள்ள இருக்கு? आपके बच्चों को किधर रहना चाहिए? आपके बच्चों को कहाँ रहना चाहिए? நல்லா படிக்கணும், आपके बच्चों को अच्छी पढ़ाई करनी चाहिए, நல்ல வேலை பார்க்கணும், आपको अच्छी नौकरी करनी है, நல்லா சம்பாதிக்கணும், अच्छे से आपको कमाना है, அப்படியா? यही आपके बच्चों के प्रति सोच है? அப்புறம் உன் புள்ளைக்கு எது முக்கியம்? आपके बच्चों के लिए क्या महत्व है, बहुत इंपॉर्टेंट क्या है? புள்ளங்கை வச்சிருக்கவங்கன்னு சொல்லுங்க, जो बच्चे हैं जिनके वो बोलिए, ओम புள்ளைக்கு சொத்து சொகம், आपके बच्चों के लिए जायदाद जमीन नक पोना गहना सब कुछ पढ़ाई, இது முக்கியம், இது முக்கியம், क्या मुख्य है? अरे புள்ள வச்சிருக்கிறது जिनके बच्चे हैं वो बोलो ना, ओम புள்ளைக்கு ஃபர்ஸ்ட் நீ எதை கொடுக்கணும், पहले आप अपने बच्चों को किसे पहले आपको क्या देना है, अपने बच्चों के पास எதை கொடுக்கணும், किसे देना चाहिए? माइक चाहिए आपको? यीशु वही कुड़कर, यीशु को देना चाहिए। हालेलुया हालेलुया। फस्ते आंडवर कुड़ते तन वच्चे, पहले आप उनको यीशु को दे दोगे ना, ये ला आशीर्वाद मो सब आशीर्वाद अपने आप आएगा। हालेलुया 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 हालेलुया। मुदला अवधे देव उन्डे राज्यते नीदी तेड़े अपोदे इवेगले एल्ला उनको कूड़ कुड़। लिखा गया है कि पहले प्रभु के राज्य और उसके धर्म के खोजवई बनो, ये सब वस्तुएं तुम्हें
साथ में दी जाएगी। हालेलुया हालेलुया எங்கள் பிள்ளைகளுக்கு நாங்க இயேசுவை கொடுத்துக்கோம் हमने अपने बच्चों को यीशु को दिताया है यीशु எல்லாம் பாத்துக்குதா यीशु हर चीज का ख्याल रखते अरे இப்போ இதா எங்க கேக்குறாங்க என்ன கல்யாணம் மாதிரி பிள்ளை இருக்கு கல்யாணம் பண்ணுமா எல்லாம் அவருக்கு தெரியும் देखिए अभी भी पूछते हैं शादी करने की उम्र है बच्चों को आप क्या कुछ देखते विकते नहीं हो सब परमेश्वर देखेंगे हालेलुया நான் சொல்லவா உண்மையா मैं एक बात कहना चाहता हूं जेगुकल्ला ஆயிரம் புள்ளங்க ரெட்டியா இருக்கா मेरे लिए बहुत बहुत सारी लड़कियां तैयार है 10 किलो தங்கம் 10 किलो का गहना கேட்டாங்க तो सभी लोग पूछते हैं उन्हें हां हां ये सब देखने के बाद भैसे भाग जाते हैं எங்களுக்கு அது தேவையில்லை ये मुख्य नहीं है எங்களுக்கு தேவை क्या मुख्य है ஆண்டவருக்கு பயந்த परमेश्वर से जो डरते हैं परमेश्वर का जो भय मानते हैं ஆண்டவரை நேசிக்கிற जो परमेश्वर से प्यार करते हैं இரண்டாவது எங்களை நேசிக்கணும் और दूसरा हमसे प्यार करना चाहिए मूना सब நேசிக்கணும் கலீசா के लोगों से प्यार करना चाहिए எங்களுக்கு பணம் தேவையில்லை पैसा मुख्य नहीं है फर्स्ट ஆண்டவர தான் पहले प्रभु से प्यार करना ரட்சிக்கப்பட்டிருக்கணும் उद्धार पाना चाहिए தாழ்மையுள்ள பிள்ளையா இருக்கணும் एक बच्ची जो दीन रहनी चाहिए नम्रता के साथ हालेलुया हालेलुया உலகத்து கோய் எங்களுக்கு சம்பந்தமே கிடையாது दुनिया और हमारे बीच में कोई रिश्ता नहीं है அப்ப எப்போது எங்களுக்கு ஆண்டவர் ஊழியம் तो हमेशा हर वक्त में परमेश्वर और सेवा है हालेलुया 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 2 கோடி குடுக்குறாங்க अरे नहीं नहीं 2 करोड़ रुपए 5 किलो தங்க உடனே 5 किलो गहना दे तुरंत அது உனக்கு முள்ளாய் மாறி वो तुम्हारे लिए जिंदगी में काटा बनेंगे हालेलुया हालेलुया अब वस्ती என்ன செய்யணும் तो पहले क्या करना चाहिए ஆண்டவரோ परमेश्वर ஆண்டவருக்கு பயந்த பிள்ளைகள் வரும்போது जब परमेश्वर से डरने वाले बच्चे அவர்கள் குடும்ப ஆசீர்வாதம் உங்க பரிவார ஆசீர்வாதம் रहेगा நீ உலகத்தை எட போட்டு கொடுத்தன் வெச்சுக்கோ अगर आप दुनिया के आशीर्वादों को अपनी गिनती में रख कर दोगे ना பணம் வரும் पैसा तो आएगा அதோட பெருமையும் வரும் और इसके साथ घमंड भी आएगा பணம் வரும் पैसा आएगा அதோட பாவமும் வரும் उसके साथ पाप भी आएगा हालेलुया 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 அந்த பணமும் பாவமும் உன் வாழ்க்கையை நாசாக்கிடும் तो वो पाप और घमंड आपकी जिंदगी को नाश कर हालेलुया हालेलुया அப்ப நம்ம பிள்ளைகளுக்கு இயேசுவும் இயேசுவையே போன்ற பிள்ளைகளும் வாழ்க்கைக்கு வரணும் ஜெபம் பண்ணு तो आप अपने बच्चों के लिए प्रार्थना कीजिए कि यीशु के ऊपर प्यार करने वाले बच्चों को आना चाहिए आपके बच्चों के साथ अपने वो पिल्ले के आशीर्वादमा இருப்பார் और आपके बच्चे आशीषित रहेंगे हालेलुया हालेलुया நீ பணத்தையும் இதையும் எட போட்டு ஓ ஜாதியை பார்த்து அத பார்த்து கொடுத்தன்னு வெச்சுக்கோ அங்க सिर्फ आप पैसा और आपके धर्म आपके जाति आपके कुल के लोगों को देखकर आप दोगे हमको मुल्ला ही तो आपके लिए बहुत बड़े कांटे बनेंगे हालेलुया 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 அண்ணல்ல நல்ல புள்ளங்க வச்சிருக்கல்ல ஜெபம் பண்ண तो जिन्होंने अपने पास बच्चों को रखा है प्रार्थना करना ஆண்டவரே உமக்கு பயந்த பையங்க புள்ள சமாதானம் சந்தோஷம் प्लस वो भूमि कुरिय நன்மைகளால் நிரஞ்சிருக்கும் तो आपको प्रार्थना करना है कि एक परमेश्वर से डरने वाला रखता लड़का और आशीर्वाद के साथ भी होना चाहिए सब कुछ सबके लिए प्रार्थना कीजिए इधर नल्ल कारियम कट्टा कर अच्छा विषय है बुरा विषय है हां अच्छा अच्छा है ना கொஞ்ச இருந்தாலும் சமாதானம் சந்தோஷம் ஒழுக்கமா இருக்கணும் भले ही उसके पास कम धन संपत्ति रहे लेकिन सही रीति से रहना है सही तरह से जिंदगी चलाना है वैसा होना चाहिए आपने सिर्फ अमीर लड़का है करके दे दिया आपकी बेटी को कुटिकारना लेकिन एक नंबर का वो नशा करने वाला है और व्यभिचार करने वाला रहेगा क्या फायदा है वो देखकर फणम नमक संतोषते पैसा आपको खुशी नहीं लाएगी குடுக்காதே மத் நை தான் ஹalleluya ஹalleluya அப்ப இப்போ இருந்து பிள்ளைகளுக்காக ஜெபிச்சு அப்ப अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करो ஹalleluya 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 விசுவாசி அவிசுவாசியோட பிணைக்கப்பட கூடாது 5 கோடி தரான் 10 கோடி தரான் विश्वासी को अविश्वासी के साथ संबंध नहीं रखना अंज है कोड़ी भले वो मुझे 5 करोड़ दे 10 करोड़ दे रुके। नहीं 5 घर है 500 किलो 500 पाउंड इसीलिए हम क्या करेंगे अपने बच्चों को यार कुर्तुरुआ किसके पास दे देंगे सुलंग है बोलिए उनको यार कुर्तुरुआ किसको दे देंगे हिंदू को दे देंगे कुर्तुरुआ दे देते हैं चलो குடுக்கலமா दे सकते हैं ஒரு விசுவாசி குடுக்கலமா ये क्या एक विश्वासी ऐसे कर सकते हैं
कुड़कलामा कुड़का कूड़ा क्या ऐसे आप दे सकते हो नहीं दे सकते अरे विश्वास इतना पैसा विश्वासी है मुंह खोल कर बात करो नहीं है तू अविश्वासी मत बात करो पुल्लेंगे ला कुर्सु ना कहते अभी आपके बच्चों के बारे में पूछ रहे हैं गांव के बच्चों के लिए नहीं पुल्ले के पैसे कौन दे रखा आपके बच्चों के लिए बात कर रहे हैं अरे कुत्तर लम्मा ऐसे आप ऐसे आए तो दे दे कुड़कलामा कुड़का था मत देना कुड़तन वचिका अगर दोगे नहीं ये इंद पुले की नरक तक कुड़ करा तो आप अपने बच्चों को खुद नरक जाने के लिए रास्ता बना के दे रहे हो अपनी से याद है ऐसे मत करना अधिक पूर्व में याद है धीरज के साथ रहो जपम पढ़ना सब रखो और प्रार्थना करो परमेश्वर सही वक्त में नल्ल पुल्ले के अच्छे बच्चों को आपको देंगे हालेलुया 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 இந்த நேசித்த புள்ளைகள் வாழ்க்கையிலே अब ऐसे जो बच्चे प्यार कर रहे थे उन बच्चों की जिंदगी में மூணு பேர் இயேசுவை நேசித்தாங்க अब ये तीनों ने यीशु से प्यार किया இன்னும் இவர்கள் வாழ்க்கையிலே अब इनकी जिंदगी में ஒரு பிரச்சனை வந்து एक समस्या आ गई என்ன பிரச்சனை क्या समस्या बताए क्या समस्या थी बोलिए पता है किसी को इतना प्रचना क्या समस्या थी बोलो प्रचना माल में नहीं मालूम इतना प्रचना क्या समस्या थी इनके जीवन में इतना प्रचना क्या समस्या थी तेरी माँ तेरी आधा पता है नहीं अरे पता है, बोलो ना जल्दी बोलो हाँ क्या प्रॉब्लम नल्ला कौन ध्यान से सुनो उरे तंबी एक ही भाई है उनका व्याधि अंदर चे बीमार हो गया व्याधि बीमारी मरना मदच बीमारी बहुत बढ़ गई और मृत्यु हो गई याद से तो ना कौन मर गया यहाँ पर वालिब भैया जो जवान लड़का था गुजर गया उरे तंबी एक ही भाई था उनका रिंड आपका दो बहनें थी हालेलुया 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 प्रचन வந்துச்சு परेशानी आई இவங்க யார நேசிக்கறாங்க अब ये किनसे प्यार करते हैं यार किससे प्यार करते हैं यार நேசிக்கறாங்க किससे प्यार करते हैं बोलिए यीशु को நேசிச்சாங்கல்ல यीशु से प्यार किया ना उन्होंने அவங்க வாழ்க்கையில என்ன வந்துச்சு उनकी जिंदगी में क्या आया व्याधि வந்துச்சு बीमारी आई நல்லா கவுனி இந்த சத்தியம் ये सत्य है अभी हम व्याधि பட்ட போது जब वो बीमार पड़े यीशु को சொல்லி அனுப்புறாங்க यीशु के पास खबर देते हैं कि हां ये बीमार हो गया है यीशुवे यीशु एक தம்பிக்கு हमारी ये भाई व्याधि வந்துச்சு बीमार पड़ गया है அதனால நீங்க வாங்க तो आप आना यहां हालेलुया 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 சொல்லி பேஜ் தி சொல்லி அனுப்ப இயேசு ஒரு ஊர்ல ஊழியம் செஞ்சிட்டு இருந்தார் जब ये खबर पहुंच रही थी तब यीशु एक जगह में सेवा कर रहे थे அங்க ये ஊழியம் செஞ்சிட்டு सेवा करके ரெண்டு நாள் வெயிட் பண்றார் और दो दिन रुक गए हालेलुया हालेलुया ரெண்டு நாளைக்குள்ள दो दिन के अंदर தம்பி उनका भाई செத்து போயிட்டு गुजर गया சரி இதே இடத்துல अब यही जगह में நம்ம இருந்தோம் अगर हम रहते நம்ம என்ன செஞ்சோம் तो हम क्या करते थे சொல்ல बोलो இதே இடத்துல நம்ம இருந்தோம் अगर हम ये जगह में रहते तो हम क्या करते செஞ்சிருப்போம் क्या करते थे ஒண்ணு செய்ய மாட்டீங்களா नहीं कुछ नहीं करते थे கப்சிப்புனா இருப்பீங்க ऐसे शांत थोड़ी ना रहोगे என்ன செஞ்சிருப்போம் क्या करते थे அழுவவா செய்யமா ரோயிங்க क्या ரெண்டு நாள் இயேசு கிட்ட சொல்லி வரல என்ன செய்வோம் अगर यीशु के पास बोलने के बावजूद भी दो दिन से यीशु नहीं आए तो क्या करोगे இப்ப ஒண்ணே சொல்லுங்கங்கல உதாரணத்துக்கு நான் சொல்றேன் अभी मैं उदाहरण के लिए कहता हूं உங்களுக்கு உடம்பு சரியில்ல अभी आप बीमार हो எங்கள் ஃபோன் பண்றீங்க आपने हमें फोन किया நாங்க उंगले कूपुर रहेंगे आप हमें बुलाते हो नागा वरल है हम आए हम अपन नहीं आए नहीं चाहिएंगे तो आप क्या करोगे उनमें ये पेश है सच्चाई को बोलना इंगा अभी यहाँ नवर का यहाँ पर पवित्र आत्मा है इन्ना चाहिए क्या करोगे आप उनमें चाहिए मत कुछ नहीं करोगे क्या सुन ले बोलिए मुंह खोल कर इन्ना चाहिए क्या करोगे सुन ले मटी की डबरे
என்ன செய்வோம் கே கரீங்க உண்மையே பேசு பதாவும் சுய ரூபம் வெளிப்படா என்ன செய்வோம் வரல என்ன புலாயா தோ 2023 விசுவாசி பேசு 2023 சால் கே லோக் போலியே ऊलिए करेंगे कूटते वर ले सेवकों को आपने बुलाया वो नहीं आए ना मैं इन्ना चाहिए तो आप वहाँ रहते तो क्या करते थे सुन लो मंटे इतने बर किसी के मुंह से निकलता नहीं है ना सुन लो बा मैं कहता हूँ बेर ऊलिए करने कूटते रहो दूसरे सेवक को बुलाते थे अदा रंडा ही रहती ये 2023 में जो विश्वासियों का मेंटेलिटी है அப்புறம் என்ன தெரியுமா செய்வோம் உஸ்கே பாத் கே கரோகே பதா பூரையே பரப்புவா பூரே गांव भर खबर फैलाएंगे ஒவ்வொரு வீடா போய் பரப்புவா हर घर में जाके बोलेंगे என்ன சொல்வோம் क्या बोलेंगे நாங்க போன் பண்ணோம் हमने फोन किया நாங்க கூப்பிட்டோம் हमने उनको बुलाया வரல वो कभी आए नहीं உங்கெல்லாம் ஊளிய கரங்களா ये सब सेवक हैं ये उनको சபைக்கு போகாத इनके कलीसिया में मत जाओ அந்த பாஸ்டர் கூப்பிட்டேன் मैंने उस पास्टर को बुलाया है அதனால நீ அங்கெல்லாம் போகாத उधर से मत जाओ नहीं அவங்க வரல இன்னைக்கு वो नहीं आए अन्नल इनमें अंग उधर मत जाओ पोगा द उधर मत जाओ वा नम अंग पोइल नहीं नहीं हम दूसरी जगह चले जाएंगे हां कट्टाय नोट के 100 ना எழுதி தர तो 100% मैं लिख के देता हूं ये करेंगे इल्लन सुनना नहीं दा फर्स्ट पोई सुलरा अगर आप ऐसे बोलते हो कि नहीं 27 वर्षமாய் நாங்கள் பார்த்து கொண்டு தான் இருக்கோம் 27 साल से हम देख रहे हैं हालेलुया हालेलुया இந்த ஊழியக்காரங்க உயிரோட நாங்க இருக்கும்போதே வேற ஆள கூப்பிடுறே நீ जब सेवक जिंदा यहां पर है तब तुम दूसरों को बुलाते हो திருந்த மாட்டையா क्या हम सुधर देंगे नहीं सागर पदन तिंद या नरक तले पोए मर नरक में जाने के बाद सुधरेंगे திருந்தे मन फिरना அடிக்கடி கடிந்து கொள்ளப்பட்டா बार बार ताड़ना पाकर तन पिटर ये कठिन पड़ता जो अपने कमर को और कठिन करता है कठिन मत सही सही है जितना हम कड़वा होकर करते हैं सहाय मिंदे आपको कोई सहायता नहीं मिलेगी बहुत जल्द नाश हो जाओगे நம்ம சொல்வோம் हम कहते हैं அந்த சபைக்கு போகாத उस கலீசியா में मत जा ये சத்தியத்தை பேசினவே குத்துனா என்ன குத்துனா சொன்னாங்க மானம் திரும்பே अगर सत्य के बारे में कुछ प्रचार करते हैं अगर आपको तेज पहुंचता है अरे नहीं नहीं उन्होंने बहुत बुरा बोल दिया मैं दूसरी कलीसिया जा रहा हूं वो सही तप्प सुल्लीटावे ஆண்டவரே अगर जो गलती करते हैं उसे परमेश्वर ने कह दिया அதுக்காக சபையை விட்டு போற கோஸ்ட் எதனா இருக்கு தெரியுமா उसके लिए उस वजह से कलीसिया को छोड़कर जाने वाले कितने हैं पता है அது நல்லதா वो अच्छा है மனம் திரும்ப मन फिरना चाहिए இந்த வசனத்துக்காக நீ சபையையும் ஊழியக்காரளையும் பழி போட்டு நீ போனாயோ जिस वचन के कारण आपने कलीसिया के ऊपर और सेवकों के ऊपर इल्जाम लगा कर गए அந்த வசனமே वही वचन நாய தீர்ப்பு நாள் என்று ஒன்று இருக்கிறது न्याय का एक दिन है அந்த நாளிலே उस दिन में உனக்கு அது விரோதமாய் वह वचन तुम्हारे विरोध में गवाही कहेगी நீ சபையை மாத்தலாம் கலீசியா को बदल सकते हो ஊழியக்காரர்களை மாத்தலாம் சேவகோ को बदल सकते हो ஆனா வசனத்தை மாற்ற முடியாது லேக்கின் வசன் जो कहता है उसे कभी बदल नहीं सकते हालेलुया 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 तेरे सब सबिया पूरंगलुके सुन ले जो हर कलीसिया में घूमते रहते हैं ना उनको देख के बोलना வசனத்தை உன்னால வசன் को कभी மாத்த முடியாது बदल नहीं सकते हालेलुया हालेलुया வானம் பூமி கூட மாறும் आकाश पृथ्वी बदल सकता है ஆனா வசனம் लेकिन परमेश्वर का वचन कभी नहीं बदलता हालेलुया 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 அந்த புள்ளைகள் பொறுமை இருக்கோ जो विश्वासी सब्र रखते हैं धीरज के साथ रहते हैं அவர்கள் வாழ்க்கையிலே பெரிய அற்புதங்களை परमेश्वर बहुत बड़ी चमत्कारों को हालेलुया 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 பொறுமையை இழந்து अपनी धीरज को खोकर உன் மனதிலே வருகிற
படியெல்லாம் நாம் செய்து अपने मन में जो ख्याल विचार आते हैं उसके अनुसार करके और जब ये करते वक्त आप सोच रहे हो कि हाँ मैं सही कर रहा हूँ ஆண்டவர் வார்த்தைக்கு விரோதமாய் வாழ்ந்தா अगर आप परमेश्वर के विरोध में जियोगे शब्द के विरोध में வாழ்க்கையிலே சமாதானம் என்பதே இல்லை आपके जीवन में शांति सुकून नाम की चीज नहीं रहेगी हालेलुया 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 அந்த ரெண்டு நாள் வெயிட் பண்ணி அப்புறம் வரதே तब देखिए यहाँ पर दो दिन के बाद यीशु आते हैं उसके लिए அற்புதம் செய்வதற்கு இயேசு चमत्कार करने के लिए நேரத்தை வைத்திருக்கிறார் करने के लिए अपने समय को रखा நீ நம்ம அவசரப்படுறனாலும் आप जल्दबाजी करते हो इसलिए आप हड़बड़ी करते हो इसलिए परमेश्वर जल्दी पूरा नहीं करेगा हालेलुया हालेलुया अवर केंद्र वो नेना रखा परमेश्वर ने उस अपने लिए एक समय को रखा है यल्ला वच्चको हर कार्य के लिए भूमीन कीले नटकते ओवर कार्य को ओवर समय वच्चका पृथ्वी में हर एक घटना जो होती है हर एक कार्य के लिए एक समय रखा है हालेलुया हालेलुया पुरुषन रचिक पड़नुमा अभी आपका पति को उधार पाना है अदरको ओर नेरम वच्चका उसके लिए प्रभु ने एक समय को रखा है ओम वीतले नल्ल नटकनुमा आपके घर में अच्छा होना चाहिए अदरको ओर नेरम वच्चका उसके लिए परमेश्वर ने एक समय को रखा है हालेलुया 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 अदवरिक नम एपडी इरुकनो तब तक तुम्हें कैसे रहना है எப்படி இருக்கணும் कैसे रहना है பொறுமையா தீரஜ் के साथ रहना चाहिए அந்த பொறுமை தான் ரொம்ப பெரிய தீரஜ் बहुत लोगों के अंदर है ही नहीं हालेलुया हालेलुया பொறுமை இல்லலாம் தீரஜ் के बिना जो है वे नाश हो जाएंगे हालेलुया हालेलुया எதில ஆவிக்குரிய வாழ்க்கை இருந்தாலும் சரி वो चाहे आपकी आत्मिक जिंदगी रहे ஆவிக்குரிய வாழ்க்கை இருந்தாலும் சரி वो चाहे आपकी पृथ्वी में जिंदगी जीवन இருக்கணும் आपको कैसे रहना है பொறுமையா आपको தீரஜ் के साथ सब्र रखना चाहिए நம்முடைய கோபம் हमारा गुस्सा देवुंडे नीतियै नटपिक्क माट्टार हमारा गुस्सा करने से प्रभु की न्याय वहां पर नहीं होती अन्नल पुरुमया इरुक्कणुम तो इसलिए धीरज के साथ रहा करो हालेलुया हालेलुया அந்த பொறுமையை எனக்கு தாங்க ஆண்டவரே परमेश्वर से पूछना और मांगना क्योंकि प्रभु ऐसी एक धीरज को मेरे अंदर देना इवर वर पर नाल नाल आए अभी देखिए यीशु आते आते 4 दिन हो गए எப்படி இந்த अब उनके मन में कैसा लगा होगा कन्नीर अब ये बच्चियों को आंसू आ रहे हैं ஆண்டவர் சொல்றாரு அவங்கள்ட்ட ஆண்டவர்ட்ட சொல்லுங்க वो दोनों कहते हैं प्रभु के पास இயேசுவே நீங்க வந்திருந்தா अगर यीशु आप पहले आते நீங்க இருந்தீங்க अगर आप यहां पर होते தம்பி तो मेरा भाई कभी गुजरता नहीं हालेलुया हालेलुया அந்த மாதிரி பொறுமை நமக்கு இருக்கா क्या इतनी धीरज हमारे अंदर है ஊளியே கரங்க கூப்பு கூப்பிடுறதோ இல்ல திமிரு பிடிச்சதுங்க ஊளியக்காரங்க இருக்கும்போது இன்னொரு ஊளியக்காரனை கூட்டு செய்யற அந்த துணிகரம் அந்த அகம்பாவம் பெருமை உன்னை விட்டு போனோம் तो सेवक जब हैं उनको बुलाते भी नहीं हैं और उनके रहने के बावजूद दूसरे को बुलाकर आप खुद से चलाते हो उतनी घमंड उतना तुम्हारे पावतिलुम பெரிய பாவம் और पाप के ऊपर पाप है वो हालेलुया हालेलुया துரோகியா இருக்காதே धोखेबाज मत बनो विरोधी मत बनो द्रोही विरोधी जो है हालेलुया धोखेबाज जो होते हालेलुया हालेलुया उन्मयुल्ल विश्वासियाय सच्चे विश्वासी रहो हालेलुया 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 நம்ம லேட் ஆனதுக்காக இன்னொரு ஊளியக்காரன்ட்ட போய் ஜெபிக்க வான்னு கூப்பிடாத अगर आप यहां पर सेवक नहीं आ पाते हैं आपके तो दूसरे को बुलाकर आओ तुम प्रार्थना करो ऐसे मत बोलना हालेलुया हालेलुया நம்ம ஊளியக்காரர்கள் என்ன சொல்லுகிறார்களோ हमारे सेवक जो भी हमसे कहते हैं அதை கேட்டு उसे सुनकर கீழ்ப்படிந்த அதின் होकर அடங்கி आज्ञाकारी होकर பொறுமையா இரு धीरज के साथ रहना ஆண்டவர் உன் வாழ்க்கையில் परमेश्वर आपकी जिंदगी में பெரிய காரியங்களை செய்வார் महान करेंगे हालेलुया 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 எல்லாருக்கும் தெரியும் सब परमेश्वर जानते हैं அவருக்கு தெரியாத மேட்டர் ஒண்ணு கிடையாது परमेश्वर के पास ऐसी कोई भी बात जिसको पता नहीं है हालेलुया हालेलुया நம்முடைய பாடுகள் அவருக்கு தெரியும் हम जो कष्ट के நம்முடைய வேதனைகள் அவருக்கு தெரியும் हमारी வேதனாவும் जानते हैं நம்முடைய தேவைகள் அவருக்கு தெரியும் जरूरतों को जानते हैं இருந்தாலும் லேட் பண்ணுவார் फिर भी परमेश्वर के बावजूद भी देरी करते हैं அப்ப என்ன செய்யணும் क्या करना चाहिए குறுக்கு வழியில போகாத டேடே रास्ते में मत जाना ஓ இஷ்டத்துக்கு செய்யாத अपने ख्यालों में मत जाना பொறுமை
लिया कातरे धीरज के साथ इंतजार करो हालेलुया पुल्लेंगे पुरुमया इरंदांगा है ये बच्चे जब थे वे बहुत धीरज के साथ थे यीशु वे तेड़ी भर रहे यीशु खुद उन्हें ढूंढ के आते तेड़ी बंदे सुल रहे हैं ढूंढ के आकर कहते हैं यंग अमन बच्चे रुकेंगे किधर तुमने उसकी लाश को रखी है कलरे इला बच्चे तो मैं कहा हमने उसके लिए कब्र में उसे रख दिया है नाल नाल आये जे चार दिन हो चुका है नारी पोचे अंदर उसके लाश से दुर्गंध आ रही है अबर सुन रहे तब यीशु ने कहा नाने उयितलदलम जीवन मा यीशु ने कहा कि मैं जी उठने का कार्य हूं और मैं जीवन हूं अबर என்ன சொல்றாரு பாருங்க तो यीशु कहते हैं योवान 11वां अधिकारम 11वां अध्याय 25-26 சொல்றாரு उसमें 25 यीशु अबले नोकि नाने उयितलदलम जीवन मा இருக்கிறது यीशु ने उससे कहा कि मैं ही पुरुन स्थान हूँ और मैं जीवन हूँ என்னை விசுவாசிக்கிறவன் जो मुझ पर मरितालम पिळைப்பான் दिखे वह जो मुझ में विश्वास करता है जिंदा रहेगा आंडवर नंबना अगर प्रभु पर विश्वास करेंगे मरिचा कूड़ा पुळचिरु भले ही तुम मर जाओ फिर भी तुम बचोगे कितने लोग विश्वास करते हैं यार नंबरा कितने लोग विश्वास करते हैं भगवान की हम आराधना करते हैं उन्ने विश्वासिक्किरवन इधर नहीं नंबर यान कहते तो ये कहते हैं कि वह जो जीवित है और मुझ पर विश्वास करता है कभी ना मरेगा क्या ये बात पर तुम विश्वास करते हो हालेलुया हालेलुया हम विश्वास करे आंडवर अंदर वाय सुल तो मुंह कहता है कि हाँ विश्वास करते हैं अदर बदन अदर का अवल 27 आम आंडवरे हम विश्वास करे ना तो कहती है 27वें पद में कि हाँ प्रभु मैं विश्वास करती हूँ तेरी कल्लरे के पोरांगे तो सब उस कब्र की ओर जाते हैं अंग कल्ल इरुंदे छे वहां पर उस कब्र को ढककर यीशु सुन रहा कल्ल எடுத்து போடு चट्टान को परमेश्वर ने निकालने कह दिया विश्वासिकरेन सुनது என்ன பேசுது தெரியுமா अभी जो विश्वास करते हैं करके कहते हैं वो कैसे बातें कर 39 11 यीशु कल्ल எடுத்து போடுங்கள் என்றார் तब यीशु ने कहा कि चट्टान को हटाओ அதற்கு மரித்தவளுடைய சகோதரியாகிய மார்த்தாள் அவரை நோக்கி तब मार्था ने उसको देखकर कहा आंडवरे हे प्रभु इपोलुद नार में अब तक वह दुर्गंध आ रही होगी उसके उते दफनाए चार दिन हो चुके हैं हालेलुया हालेलुया इपोलुद नम्मल्ला पेसीट हम ऐसे बातें करते हैं नंबर आंडवरे हम कहते हैं मुंह से कि हाँ विश्वास करते सुनलीते बोलने के बाद कल्ला எடுத்து போடுன்னு சொன்னா जब परमेश्वर कुछ करने के लिए कहते हैं तो अब उल्लतல அவிச்சவாச சொல்ற நால் நால் ஆயிச்சு நாரிருமே मन में अविश्वास था वो कहती है कि अरे चार दिन दफनाकर हो गया है दुर्गंध आई होगी वाय இல்ல விசுவாசிக்கிறேன்னு சொல்ற मुंह से कहते हो कि हाँ विश्वास कर रहे हैं அப்படிதான் நம்மளும் பல வேளை ऐसे ही बहुत बार हम भी हैं वाय இல்ல நம்புறேன்னு விடுதலை செய்ய என்ன ஜெபம் பண்ணி என்ன வேளை வந்து என்ன குடு मुंह में बोलते हैं कि हाँ विश्वास करते हैं लेकिन जब वक्त आता है तो कहते हैं अरे नौकरी कहाँ मिली क्या हो गया क्या विश्वास करके क्या फायदा அதனால ஆண்டவர் சரி சின்ன பிள்ளை சொல்லுதுன்னு கண்டுக்காம போறோம் परमेश्वर ऐसे नजरिए से देखे अरे छोटे बच्चे हैं छोड़ दो करके हालेलुया हालेलुया அதுக்கு தான் சொன்னார் நீ விசுவாசி तो इसीलिए परमेश्वर ने कहा कि यदि तुम विश्वास करो तो परमेश्वर की उस महिमा को तुम देखोगे उन्होंने यीशु ने कहा चट्टान को हटा दो छोटी प्रार्थना की प्रभु आप मेरे साथ हो हमेशा सब विश्वास करें आप एक चमत्कार को लासर वे बा ने सिर्फ एक ही शब्द को कहा जोर से चिल्लाया कि राजर बाहर निकल क्या हुआ प्रेतम हुई लाश हालेलुया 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 நம்முடைய ஆண்டவர் யார் என்பதை நீ தெரிந்தா हमारे परमेश्वर प्रभु कौन है करके तुम जानोगे நீ எதை குறித்து கவலைப்பட மாட்டாய் तुम किसी बात की फिक्र नहीं करोगे हालेलुया हालेलुया அவர் सर्वत्र परमेश्वर सब चीजों को करने के लिए शांतिल है जब तक परमेश्वर उन चीजों को पूरा नहीं करता तब तक उसके पीछे धीरज के साथ चलेंगे प्रभु का वचन जो कहता है नंबी उसी पर विश्वास उसी के अनुसार जीना विश्वास ये विश्वास अपने ये कह दिया उन्होंने वैसा कह दिया मैं वैसे यहाँ
करूंगा नहीं। संगीत और नापन भजन संगीता 40 कहता है मैं प्रभु के लिए धीरज के साथ उसकी बाट जोड़ रहा हूँ। प्रभु मेरे तरफ आए और मेरी बुलावट को उन्होंने सुनी। हालेलुया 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 हालेलुया। इन वर्ष पुरुमया रे इस साल में आप धीरज के साथ रहो। आंडवर ये नंबर प्रभु पर विश्वास करना। सूलनेलई मारो आपकी परिस्थिति बदलेगी। உனக்கு விரோதமா இருக்கெல்லாம் வருவாங்க। जो तुम्हारे विरुद्ध में लोग हैं वो आएंगे। உண்மையாய் அவரிடத்தில் சச்சாய் के साथ उसके सभी लोग உண்மையாய் இரு प्रार्थना में सच्चे रहना। प्रभु को ढूंढने में सच्चे रहना। परमेश्वर को परमेश्वर के लिए जीने में उन्मया सच्चाई के साथ रहना। उन्मया करने में सच्चा रहना। उन्मया के सामने सच्चे रहना को जीलाने अबर बल्लमई उदय सर्वशक्तिमान है। हालेलुया हालेलुया। எல்லாரும் எழுந்திருங்க நாம் ஜெபிக்க போகிறோம். प्रार्थना करेंगे 2 நிமிஷம் ஜெபமுனே प्रार्थना करेंगे। ஆண்டவரே என்னை யாற்பணிக்கிறேன் ஆண்டவரே ஆப்கோ அர்ப்பணம் என்னிடத்து குறைகள் உண்டு குற்றங்கள் உண்டு என்னிடத்தில் அபிசுவாசம் உண்டு ஆண்டவரே அபிசுவாசம் வாயில ஒன்னு சொல்றேன் இருதயத்தில் ஒன்னு நினைக்கிறேன் मैं अपने मुंह से कुछ कहता हूं இதெல்லாம் விட்டுறேன்னு சொல்ல இதெல்லாம் விட்டுறேன் இதை நான் छोड़ देता हूं இப்போது உனக்காக ஜெபிக்கிற நேரம் अभी आपके लिए प्रार्थना करेंगे உயிர்ப்பிப்பதற்கு परमेश्वर आपकी महिमा को प्रकट करते परमेश्वर आप परमेश्वर मैं विश्वास करता हूँ आप जिनसे नफरत करते हैं उन्हें मैं छोड़ देता हूँ आपके विरुद्ध में वचन के विरोध में आपके वचन के विरुद्ध में ना बोल नहीं सके मानता परमेश्वर मैं कुछ नहीं करूंगा प्रार्थना करने का आत्मा वक्त है आपके आत्मा को शुद्ध होना है पापम सेदा अगर पाप करो अरिके पन्नी इंगे ये विट्टु पोई रहे उसे का अंगीकार करना अभी छोड़ देना पावतोड़ बल्ला डाता है आपके साथ खेलना नहीं पावतिन संबला पाप की मजदूरी मरण मौत है पापम सेदा आत्मा पाप जो आत्मा करती है आपके लहू से धो देना आपका वचन जो कहता है उस शुद्ध जीवन को सच्चाई के साथ जीने कृपा से आप मुझे अनुग्रह दिखा देना ये विश्वास ये उनका का जब के रहने रहा अभी आपके लिए प्रार्थना करना पर छोड़ना मन तरम है मन फिरना ना जब के रहने सुनना भूमि में प्रभु के पास कि प्रभु मैं प्रार्थना करने के लिए बाधा करता हूं तो करूंगा इस सही रहे इंद जन सावगा समय எனக்கு வேணாம் சொல்ல के विरोध में जो भी लोग हैं उनके साथ संगति मुझे नहीं चाहिए என் ரட்சிப்பை நான் காத்துக்கொள்ள எனக்கு கிருபை தாங்க परमेश्वर मेरे उद्धार को मुझे की मदद करना नहीं नहीं कहे எனக்கு கிருபை தாங்க ஆண்டவரே आखिर तक खड़े रहने के लिए अनुग्रह दिखा என் வாழ்க்கையில் உம்முடைய மகிமை வெளிப்படுத்துங்க ஆண்டவரே परमेश्वर मेरी जिंदगी में आपकी महिमा को प्रकट करना இந்த வருஷ துவக்கத்திலிருந்தே உம்முடைய மகிமையை நான் காண வேண்டாம் இந்த साल की शुरुआत तुम्हारी महिमा को तुम्हें देख என் உயிரற்ற ஆவிக்குரிய ஜீவத்தை உயிர்ப்பிக்கும் ஆண்டவரே परमेश्वर मेरे मन में जो आत्मिक जीव जो जीवन है उसे உயிர்ப்பிக்கும் ஆண்டவரே मेरी प्रार्थना के जीवन में जीवन देना பரிசுத்த மேல் பரிசுத்தமா வாழ்னா பவித்ரத்தா के ऊपर நீதி மேல் நீதி செய்யணும் ஆண்டவரே प्रभु धार्मिकता के ऊपर धर्म ஆண்டவரே प्रभु आप चाहे कभी भी आए उम्मूड नान मरवे आपके साथ मुझे आना है वो मरित बिटा यदि मैं गुजर जाऊं उम्मूड ये समुगति नान मरवे तो आपके समुख में मुझे आना है अधिक दा सुन रहा है इसलिए परमेश्वर ने कहा उन्मया ये रहे आप सच्चाई के साथ रहे उन्मया ये रहे सच्चाई के साथ रहे अबर उन्नई नटत्व परमेश्वर तुम्हें चलाएंगे अबर उनक वाले काटवा
நான் तुम्हें राहत அவர் உன்னை பலப்படுத்துவார் வா तुम्हें बल दें அவர் உன்னை ஸ்திரப்படுத்துவார் வா तुम्हें स्थिर करें அவரை நம்பின ஜனங்க उसके पर जो भरोसा करते हैं ஒருபோதும் வெட்கப்பட்டு போவதில்லை லஜ்ஜித் நஹி ஹோ அவரை விசுவாசிக்கிறவன் எவனோ जो उस पर विश्वास करता है அவன் வெட்கப்படுவது இல்லை என்று वो कभी शर्मिंदा नहीं होगा வேதம் சொல்லுகிறது வசன் कहता है ஒருவேளை உன் வாழ்க்கையில லேட் ஆகலாம் आपकी जिंदगी में देरी हो सकती है ஆனால் அவர் சொன்னதை செய்வார் उसने जो वादा किया है वो पूरा करेगा அந்த லேட் எதுக்கு தெரியுமா वो देरी क्यों है உன் வாழ்க்கையில आपकी जिंदगी में அவருடைய நாம மகிமைப்பட போகிறது उसकी महिमा होने वाली है பொறுமையா இரு धीरज के साथ रहना பொறுமையா இரு धीरज के साथ रहना பொறுமையா இரு धीरज के साथ रहना ஆண்டவரே என்னை அர்ப்பணிக்கிறேன் मैं अपने आप को अर्पण करता हूं सभायाग अर्पणिकिरा कलीसिया के समय पर ஊழியங்களை அர்ப்பணிக்கிறா சேவாவும் को விசுவாசிகளை அர்ப்பணிக்கிறா விசுவாசியों को समर्पित करते हैं विश्वासी குடும்பங்களை அர்ப்பணிக்கிறோம் சுவாமி हमारे परिवारों को हम समर्पित करते हैं ஒவ்வொரு வாழ்க்கையில உம்முடைய மகிமை வெளிப்பட உதவி செய்யுங்க ஆபி மகிமா பிரகட் होने की मदद எல்லாவற்றிலும் நாங்கள் உண்மையா இருக்க உதவி செய்யுங்க चीजों में सच्चाई के साथ रहने की मदद இன்று நீர் வந்தாலா आ जाएंगे சபையாக எல்லோரையும் எடுத்துக்கொள்ளும்படியா ஜெபிக்கிறேன் கலீசா சமயத் ஹர் கிசி கோ உண்டு அநேக ஜனங்கள் உண்டு ஆண்டவரே और बहुत लोग அதை குறித்த பாரம் எங்களுக்கு வேண்டும் ஆண்டவரே उसकी प्रति बोझ की जरूरत அவர்களுக்காக ஜெபிக்க ஊழியம் செய்ய ஒவ்வொருவருக்கும் கிருபை செய்ய और सेवा करने की मदद करना பிள்ளைகளை ஆசீர்வதியுங்க बच्चों को आशीष कर தடைப்பட்டுக்க பிள்ளைகள் எல்லா பிள்ளைகளை கொண்டு வாங்க जो बच्चे नहीं आ पाए उन्हें ला நீர் அப்படி செய்வதற்காக நன்றி செலுத்துகிறேன் धन्यवाद உம்முடைய சத்தியத்திலே வளருகிற சபையா சத்தியமே बढ़ने वाली உம்முடைய பரிசுத்தத்திலே வளருகிற சபையா பரிசுத்தத்தாமே बढ़ने वाली சபையிலே வளருகிற சபையா பரிசுத்த பிரார்த்தனை உம்முடைய வருகையிலே எதிர்கொள்கிற சபையா ஆகமன் में जाने वाले எல்லையே ஒவ்வொருவரையும் மாற்றும்படியாக சொல்லுங்கள் நீர் அப்படி செய்வதற்காக நன்றி செலுத்துகிறேன் தொடர்ந்து ஆவியானவர் பொறுப்பெடுத்துக்கொள்ளுங்கள் இயேசுவின் நாமத்தை ஜெபிக்கிறோம் நல்ல பிதாவே ஆமே நாம் ஒரு பாட்டு பாடும்போது நம்முடைய காணிக்கைகள் தசம பாகம் பொருத்தனை காணிக்கை நம்ம मेरे लिए एक दोस्त गए स्वर्ग से आया गए मेरे लिए एक दोस्त गए स्वर्ग से आया गए मेरे लिए एक दोस्त गए स्वर्ग से आया गए दोस्त के साथ दोस्ती करो कितना प्यारा गए दोस्त के साथ दोस्ती करो कितना प्यारा गए मेरे लिए एक दोस्त गए स्वर्ग से आया गए
हालेलुया मेरे लिए स्वर्ग से आया है हालेलुया ஆண்டவரே எல்லாவற்றையும் இழந்து சப் சீஸ் கோ கோக்கர் பரலோகத்தின் மேன்மைகளை இழந்து ஸ்வர்க கி மஹிமாவும் கோ கோக்கர் இந்த ஆண்டவரே இந்த மண்ணுக்காக வந்திரே ஆபனே யஹா பர் இஸ் மிட்டி கே லிய அன்பிற்காக நன்றி ஆண்டவரே எங்களை ரட்சித்ததே நன்றி ஆபனே மரா உத்தார சபையில் சேர்த்திருக்கிறதே நன்றி நம்மை கட்டா கிய வசனத்தால் காப்பாற்றி வருகிறதே நன்றி வசனத்தி ద్వారా நம்மை பச்சாய ஆவியே எங்களுக்கு கொடுத்திருக்கிறதே நன்றி ஆபனே ஆத்மா கோ தேரே இந்த பூமி ஆசீர்வாதம் கிடைக்கட்டும் ஆண்டவரே செய்கிற வேலையை ஆசீர்வதிங்கப்பா வேலை இல்லாத பிள்ளைக்கு வேலை கொடுங்கப்பா வீடு இல்லாத சொந்த வீட்டை தாங்கப்பா படிக்கிற பிள்ளைகளை ஆசீர்வதிங்க திருமண வயது இருக்க பிள்ளைகள் ஏற்ற துணையை கொடுத்து நீர் ஆசீர்வதியா பிரிந்து போன குடும்பங்கள் ஒன்று சேரட்டா பிள்ளை இல்லாத பிள்ளைகளுக்கு பிள்ளை பாக்கியத்தை தாங்க बच्चे बच्चों की भाग्य की यादि पट्ट पुल्ले के लिए तोट सुगम मांग देता आप बच्चों को छू कर चाहिए बीमार बच्चों को छू कर बेंद मोहंट बने जो भलाई की जरूरत है अंदर नन्मे के लिए कुटत अनुपद काकन को देख कर आप भेज रहे हैं इन बार अपना टक गए बिंगल जपा ये ला जपंगल बिल्ली के लिए नाइट के लिए आराने मुड़े वाला मई मखी मई वेली पट मड़ गया परमेश्वर इस हफ्ते में जो स्त्रियों की मंडली है रविवार की आराधना है शुक्रवार की जो आराधना है हर एक प्रार्थना में आपकी महिमा प्रकट हो आप हर किसी को आशीष करें रक्त कोटे के लोग मर रहे थे सारी बुराई पिशाच से निकलने के लोग शैतान की चालों से मोसंग लोग विपत्तियों से कुल्ले ही नोई के लोग बीमारियों से बेड़े के पाद गत महारोग से ने दूर बचा इल्ला तो दिये गणम उम्मा की भैया सारी आदर महिमा उम्मा के इस लिए को देते यीशु क्रिस्त भी नाम दे आशीष करें।